أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله تبارك وتعالى المال والبنون زينة الحياة الدنيا وقال جل وعلا ويمددكم بأموال وبنين وقال ربنا عز وجل واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة وأن الله عنده أجر عظيم معزز علماء کرام قابل احترام دینی بھائیوں اور محترم ماں اور بہنوں اللہ رب العالمین کی نعمتوں میں سے ایک عظیم الشان نعمت اولاد ہے ایک ایسی نعمت جس کی دعا بڑے بڑے نبیوں نے کی ہے ایسی نعمت جس کے بغیر دنیا کی دوسری نعمتوں کی لذت کم ہو جاتی ہے جس گھر میں بچے ہوتے ہیں جس گھر میں اولاد ہوتی ہے اس گھر میں ایک قسم کی رونق ہوتی ہے لیکن اگر اولاد نہ ہو تو انسان دنیا کی دولت اور دنیا کا سب کچھ پا کر بھی دل میں بجھا بجھا رہتا ہے اللہ رب العالمین نے اولاد کے بارے میں قرآن کریم میں فرمایا کہ دنیا کی زینت ہے المال والبنون زینۃ الحیاۃ الدنیا مال اور اولاد دنیا کی زندگی کی زینت ہیں اسی طرح سے اللہ تعالیٰ نے مال کو اور اولاد کو قوت قرار دیا ہے اسی لئے نوح علیہ السلام نے جب اپنی قوم کو دعوت دی اور اللہ کے وعدے ان سے بیان کی تو کہا کہ وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ اللہ تعالیٰ تمہیں قوت دے گا مال کے ذریعے سے بے اموالن قسم قسم کے اموال سے اللہ تم کو قوت دے گا وبنین اور بیٹوں کے ذریعے سے تم کو قوت عطا فرمائے گا تو معلوم ہوا کہ اولاد زینت بھی ہے اور قوت بھی ہے ایک گھر جس میں کھیلتے کودتے شور مچاتے ماں باپ سے محبت کرتے بچے ہوتے ہیں اس گھر کی خوبصورتی دوسرے گھروں سے الگ ہوتی ہے دیواروں کے رنگ و روغن اچھی چھت اچھا قالین یہ سب اپنی جگہ ہے لیکن واقعی گھر کی رونق اولاد بچے یہ اصل رونق ہے لیکن اسی کے ساتھ ساتھ اولاد امتحان بھی ہے اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں فرماتا ہے وَاعْلَمُوا أَنَّمَا اموالکم و اولادکم فتنہ اس بات کو اچھی طرح جان لو وَاعْلَمُوا أَنَّمَا أَمْوَالُكُمْ وَأَوْلَادُكُمْ فِتْنَةً کہ تمہارے مال اور تمہاری اولاد تمہارے لئے فتنہ ہے فتنہ ہے تمہارے لئے آزمائش اور امتحان ہے تمہارا ٹیسٹ ہے وہ بس یوں ہی تم کو خوش رہنے کے لئے دیا گیا ایسا نہیں ہے بلکہ یہ تمہاری ایک ذمہ داری بھی ہے اس میں تمہارا امتحان ہونے والا ہے
तुमको जांचा जाएगा कि इस नेमत को पाने के बाद तुमने इसका हक अदा किया कि नहीं, इस नेमत को ज़ाय होने से बचाया कि नहीं, इस नेमत में अल्लाह का शुक्र और अल्लाह के हुक्म को पूरा किया कि नहीं। وَعْلَمُوا أَنَّمَا أَمْوَالُكُمْ وَأَوْلَادُكُمْ فِتْنَةٌ وَأَنَّ اللَّهَ عِنْدَهُ أَجْرٌ عَظِيمٌ، اور اجر عظیم اللہ کے پاس ہے۔ اگر اس مال کو صحیح طریقے سے کمایا اور اللہ کی مرضیات میں خرچ کیا، مال کا واقعی پانے کا اور استعمال کرنے کا حق ادا کیا، اور اسی طرح سے اولاد کو پانے کے بعد اولاد کی صحیح پرورش کی، اسے اپنے بعد دیندار چھوڑا، اسے اللہ والا بنایا، اسے برائیوں سے بچنے والا بنایا، اللہ کے آگے جھکنے والا، اللہ کی ماننے والا، اللہ کے دین پر چلنے والا بنایا، اگر ایسا کیا تو اللہ کے ہاں اجر عظیم ہے۔ اور اگر ایسا نہیں کیا، اولاد کو اس کے حال پر چھوڑ دیا، بلکہ اس سے بڑھ کر یہ کہ اولاد کی ناجائز خواہشات کو بھی پورا کیا ان کا دل رکھنے کے لیے، ان کو بگڑنے سے روکا نہیں، ان کو بگڑنے دیا، اپنی زندگی جیتا رہا، ان کے لیے سب کچھ لا لا کے دیتا رہا، لیکن ان کو سب کچھ دیا، اچھی تربیت نہیں دی، تو ایسا انسان اللہ رب العالمین کے اس امتحان میں فیل ہو جائے گا۔ اور اللہ کے امتحان میں فیل ہونے کا مطلب یہ ہے کہ ایک انسان جنت میں جانے سے محروم ہو جائے۔ لہٰذا اولاد جہاں زینت ہے، جہاں وہ انسان کی ہمت اور حوصلہ ہے کہ بڑھاپا انسان کو جب آتا ہے اور بیٹے بڑے ہو جاتے ہیں تو باپ کے کندھوں کا بوجھ وہ خود اٹھانے والے بن جاتے ہیں، بہنوں کی نکاح سے لے کر گھر کے اخراجات سے لے کر ماں باپ کی بیماریوں کے علاج کے خرچ سے لے کر اپنے گھر والوں کی حفاظت اور روزمرہ کی زندگی میں جو ضروریات ہیں، بھاگ دوڑ ہے، ان تمام چیزوں کو نپٹنے والی اولاد بنتی ہے، ان چیزوں کو کرنے والے وہ بنتے ہیں، وہ ہمت بنتے ہیں ماں باپ کے لیے۔ لیکن اگر یہی اولاد بگڑ جائے تو بڑھاپے میں یہ ایک ناسور بن کے دل میں انسان کے دکھ اس کو دیتی رہتی ہے، وہ انسان پچھتاتا رہتا ہے، بلکہ بعض اوقات اس کی زبان سے یہ بھی نکلتا ہے کہ کاش اللہ اولاد ہی نہیں دیتا۔ اس میں بعض اوقات سماج کا جرم ہوتا ہے کہ بگڑا ہوا سماج اچھے لوگوں کو بگاڑ دیتا ہے، لیکن اکثر اوقات اس میں ماں باپ کی لاپرواہی بھی ہوتی ہے کہ ماں باپ اپنے بچوں کو نہلا دھلا کے پاک صاف تو رکھتے ہیں، باہر کی گندگی میں کھیل کے آئے تو صاف تو کرتے ہیں، نہلا کر کپڑے ان کے دھو کے پاک صاف کپڑے ان کو پہناتے ہیں، اتنا تو وہ کرتے ہیں، باہر کی گندگی سے ان کے جسم کو، چہرے کو صاف کرنے کا، کپڑوں کو صاف کرنے کا اہتمام تو کرتے ہیں، لیکن باہر کے برے اثرات سے ان کے دل کو، ان کے ذہن کو صاف کرنے کے لیے کوشش نہیں کرتے۔ جس دنیا میں ہم جی رہے ہیں اس میں بگاڑ تو ہے، آپ کا بچہ باہر جائے گا، آج نہیں جائے گا، بڑا ہو کے جائے گا، اور اس بگاڑ کے ماحول کے اثرات اس پر آنے کی گنجائش یقینی ہے۔ اس کے بعد آپ نے کیا کیا، یہ آپ کا امتحان ہے۔ آپ اپنے بچوں کو گھر میں قید کر کے رکھ سکتے نہیں، ایک بچپن میں، کم عمر میں آپ رکھ بھی سکتے ہیں، باہر نہیں جانا، کب تک آپ ان کو کتنا بچاؤ گے دوستوں سے، دنیا سے، باہر کے ماحول سے، میڈیا سے، اسکول اور کالج کے ماحول سے، جاب میں وہ جہاں جا رہا ہے وہاں، آپ کتنا بچاؤ گے؟ آپ روک نہیں سکتے ان کو، باندھ کے نہیں رکھ سکتے ان کو، لیکن جب وہ اثرات باہر کے ان پہ پڑ رہے ہیں، ان سے بچنے کے لیے ان کی تربیت آپ نے کیا کی، اور کہیں وہ اس کے شکار ہو بھی گئے باہر کے برے ماحول کے، تو پھر آپ نے
उनकी उस बीमारी के इलाज के लिए क्या किया। तो ये बहुत बड़ी ज़िम्मेदारी है जो माँ बाप की है। इससे इस ज़िम्मेदारी से भागना जन्नत से भागना है। इस ज़िम्मेदारी को पूरा करना अपनी ज़िंदगी को बढ़ाना है। कैसे? अगर माँ बाप औलाद की अच्छी तरबियत करें, आदमी सोचता काश मुझको इतनी ज़्यादा ज़िंदगी मिलती तो बहुत सारे प्रोजेक्ट है, बहुत सारी नेकियां मैं कर पाता, नहीं कर पाया। लेकिन अगर तूने औलाद की अच्छी तरबियत की, तेरे बाद तेरी तरबियत के नतीजे में वो जितने आमाल करेंगे वो सारे तेरे नामा आमाल में जाएंगे। इस एतबार से उनकी ज़िंदगी का हिस्सा भी तुझको मिल गया कि वो जो कुछ भी नेकियां करेंगे, चूँकि तूने उनकी तरबियत की है, लिहाजा तेरी ज़िंदगी अगर 50-60 साल की थी और उन्होंने भी 50 साल की ज़िंदगी पाई, चाहे एक बच्चा क्यों ना हो, तो तेरी उम्र कितनी हो गई? 60 और 60, 120। और अगर किसी के 4 बच्चे हों तो अब सोचिए। तो आप अपनी ज़िंदगी को नहीं बढ़ा सकते, लेकिन अपने पीछे अच्छे वारिस छोड़कर अगर आप जाते हैं तो इनकी ज़िंदगी में जो खैर थी और इनके ज़रिए दुनिया में जो खैर वजूद में आई, अगर आपकी तरबियत का उसमें कहीं ना कहीं कुछ हिस्सा है, उसमें भी आप हिस्सेदार बनेंगे। अगर उसके अच्छा बनने में आपका हाथ था तो उसके अच्छे कामों में भी आपका हाथ, आपका हिस्सा होगा। तो इस एतबार से आप सोचें कि हम अपनी ज़िंदगी तो बढ़ा नहीं सकते, लेकिन इस तरह से हम अपनी औलाद की सही तरबियत करके उनके वो नेक आमाल और हमारे वो ख्वाब जो हम पूरे नहीं कर सके, अगर हमारे बाद वो उनको पूरा करते हैं तो गोया कि हमने वो पूरे किए। काश के मैं इतना पढ़ के दीन की खिदमत करता, काश के मैं ये काम करता, काश के मैं हज को जाता, काश के मैं ये करता, नहीं कर पाया भाई। आपने औलाद की सही तरबियत की, आपके बाद वो सारे काम कर रहा है। अब आप नहीं कर सके, लेकिन आखिरत में आपके नामे आमाल में वो सब आएगा, नहीं करके भी आएगा। ये औलाद है। इस पर मज़ीद आप इजाफा कर दीजिए उनकी दुआ का। दुआ भी तो करेंगे। अगर आपने उनको अच्छा बनाया, नेक बनाया, वो अल्लाह को याद रखने वाले बने तो आपको भी तो याद रखेंगे। जो अल्लाह को याद रखता है वो माँ बाप को भी याद रखता है। वो आपके लिए दुआ करेंगे, अल्लाह माँ बाप ने हमको नेक तरबियत दी, अल्लाह उनकी मग़फ़िरत कर, उनके दर्जात को बुलंद कर, उनको जन्नतुल फिरदौस नसीब कर, उनकी ग़लती कोताही जो भी हुई है माफ़ कर। आपने अपने बाद एक दुआ करने वाला छोड़ा, और वो रस्मी दुआ वाला नहीं होगा। जब उसका अटैचमेंट आपसे होगा, आपके एहसानात को याद रखेगा, तो उसकी दुआ में वो कुव्वत भी होगी। वो गिड़गिड़ा कि जब भी मांगेगा आपको भूलेगा नहीं, आपके लिए भी मांगेगा। तो आप तो दुनिया से चले गए, आपकी दुआएं दुनिया से चली गईं, आपके आमाल दुनिया से चले गए, लेकिन आपके बाद नेक औलाद, आपके लिए दुआ करने वाली, आपको अपने अमल के ज़रिए सवाब पहुँचाने वाली होगी। तो औलाद कोई मामूली चीज़ नहीं है। लेकिन अजीब बात यह है कि हम लोग अपनी गाड़ी रिपेयर करते, अपने घर का मेंटेनेंस करते, अपने कपड़े बराबर ठीक ठाक धुलवाते, सिलवाते, सब कुछ करते, हमारा सबसे ज़्यादा मामला गफलत का औलाद के बारे में होता है। औलाद सालों साल हमारे घर में पलती रहती है, पड़ी रहती है, लेकिन उसकी हम फिक्र नहीं करते कि इनका भी तो मेंटेनेंस है, इनको भी तो रिपेयर करने की ज़रूरत है। और हम दुनिया में इतने खोए रहते हैं उनके खाने पीने कपड़े वगैरह की फ़िक्र में कि कब बच्चे बड़े हुए मालूम ही नहीं पड़ता। आदमी अचानक बच्चे की आवाज़ जब मोटी हो जाती तब समझ में आता, बड़ा हो गया ये, बड़ा हो गया ये, तब जाके समझ में आता है कि इसकी आवाज़ बदल रही है, यानी इसकी उम्र बढ़ गई, अभी बालिग हो गया। इतना जल्दी बालिग हो गया, अभी तो बच्चा था। हाँ, लेकिन हमेशा बच्चा थोड़ी रहेगा, वो बड़ा हो गया हो। उसके बाद समझाना बुझाना थोड़ा मुश्किल हो जाता।
उसके बाद उसकी अपनी राय भी होती है, उसके अपने दोस्त, उसका अपना एक सर्कल, उसकी चाहतें, उसके फ्यूचर के प्लान, ये सारी चीज़ें फिर उसको धीरे धीरे माँ बाप से दूर करने लगती हैं। वो उस अथॉरिटी की छतरी के नीचे से निकल जाता है जो बचपन में था, बाहर नहीं जाना, बैठो, ठीक, रोएगा लेकिन बैठेगा, बाहर नहीं जाएगा। अब नहीं, अब बोलता हाँ ठीक है यार, अभी आ रहा ना, जाता। अरे सुनता नहीं, दरवाजे की आवाज़ आपको आती। तो एक वक्त तक वो आपके पास होते हैं, अगर आपने सही ताल्लुक उनसे कायम किया उस दौरान बालिग होने से पहले पहले, तो बालिग होने के बाद भी वो आपके हाथ में रहेगा क्योंकि उसका अटैचमेंट आपसे है। लेकिन अगर बचपन में आपका मामला उससे सही नहीं रहा, तो बालिग होने के बाद बाहर के दुश्मन छोड़िए, एक दुश्मन घर में आपने पैदा कर लिया। आपका बागी एक आपके घर में है, आपको बाहर दुश्मन बनाने की ज़रूरत नहीं। अब घर में आपके लिए एक जंग करने के लिए हमेशा एक हुकूमत आ गई दूसरी, वो हमेशा लड़ता रहेगा। आप कुछ बोलेंगे वो नहीं सुनेगा, आप एक बात बोलेंगे उल्टा करेगा। बाज़ औक़ात बच्चे ऐसे भी होते हैं, क्यों? माँ बाप की, ख़ास करके बाप की नफ़रत दिल में बैठ जाती है, इन्होंने ध्यान नहीं दिया हमारे ऊपर सही ढंग से, वो नफ़रत करते हैं माँ बाप से। और आप उस वक्त में बच्चों से कहें इतना सब मैंने किसके लिए किया, आपको क्या जवाब देगा? हमको क्या मालूम, हमको क्या मालूम, हम बोले थे कि आपको करने के लिए, तुम्हारे लिए मैं ही तो किया सब कुछ, बाहर जाता था, इतने ओवर टाइम करता था, इतनी मेहनत करता था, खुद ठीक से नहीं रहा, तुम्हारे लिए सब कुछ ला के दिया। नहीं सुनते वो। हम चीज़ों से बच्चों का दिल जीना जीतना चाहते हैं, बच्चों का दिल सिर्फ चीज़ों से नहीं जीता जाता, वो भी एक चीज़ है। हमारा रिलेशन उनसे क्या है, हमारा ताल्लुक उनसे कैसा है, असल ये ताल्लुक है। अगर आपका ताल्लुक अपनी औलाद से सही है, तो फिर चीज़ों की कमी के बावजूद आपके बच्चे आपके रहते हैं। आप चीज़ें बढ़ा के उनको बांध के नहीं रख सकते। आपका सलूक, आपकी तरबियत, आपका उनके साथ मामला, आपकी ज़ुबान, आपकी महब्बत उनके साथ में, आपका उनको वक्त देना, उनको सिखाना, उनके दुख दर्द को समझना, उनको इनकी बात को सुनना, ये सारी चीज़ें मैटर करती हैं। खाली पैसा नहीं, खाली ख़र्चा नहीं, याद रखें इसको। तो ये एक बहुत अहम मसला है जिसको याद रखना ज़रूरी है। अगर आप अपनी औलाद की सही तरबियत करते हैं, तो आप अपने बाद एक अच्छा इंसान छोड़ जाते हैं जो दुनिया के बिगाड़ को दूर करने में कहीं ना कहीं काम आ सकता है। एक इंसान भी अगर आप अच्छा छोड़ जाएं, तो आपने इतने मिलियन बिलियन लोगों में एक तो अच्छा आदमी छोड़ के गए पीछे, जो कहीं ना कहीं अपने दायरे में खराबियों को ख़त्म करने में कदम उठा सकता है। अगर हर आदमी, हर घराना ऐसा सोचे, तो दुनिया का एक अच्छा खासा हिस्सा अच्छा बन सकता है। तो हम बाहर दुनिया में लेक्चरबाजी और बहुत कुछ बोलते हैं, मीटिंग्स में बैठते हैं, लोगों के साथ बैठते हैं, चाय की प्यालियों पे, पान की दुकान पे, हाँ चबूतरे पे, यहाँ वहाँ मस्जिद के बाहर बैठ के बातें करते हैं, ऐसा होना चाहिए, वैसा होना चाहिए। हमारे घर में कैसा होना चाहिए भाई? सारी दुनिया अच्छी बननी चाहिए, लेकिन दुनिया एक छोटी दुनिया हमारी भी तो है घर की। अगर हम इस दुनिया को सही नहीं कर सकते, तो हम बाहर की दुनिया को सही करने के लिए कितने एलिजिबल हैं, कितने लायक हैं? हम इस दुनिया को अगर सही नहीं कर सकते, तो इस दुनिया को क्या सही करेंगे? जो छोटी सी दुकान नहीं चला सकता, उसको मॉल कोई देगा चलाने के लिए? हाँ। तो इसी तरह से कोई आदमी अगर अपने घर को सही ढंग से नहीं संभाल सकता है, वो दुनिया के लिए क्या कर सकता है? उसको हक नहीं है कि दुनिया सुधरे इस पर गुफ्तगू करे। दुनिया बिगड़ रही है, माहौल ख़राब हो रहा है, ऐसा हो रहा है, वैसा। हर आदमी के पास कुछ ना कुछ पैराग्राफ्स हैं जो रटे हुए हैं, लेकिन उसके अपने घर का हाल क्या है, ये सोचने की चीज़ है। तो औलाद बिगड़ती है, और बिगड़ने से बचाना या बिगड़ने के बाद उसको वापस लाना, ये माँ बाप की ज़िम्मेदारी है। इस ज़िम्मेदारी को निभाना हर
माँ बाप पर फ़र्ज है, इससे वो भाग नहीं सकते। बच्चे का मतलब आपकी ड्यूटी लग गई, आपका काम अल्लाह के हाथ से तय हो गया। अल्लाह ताला कुरान करीम में फरमाता है, या अय्युहल्लज़ीन आमनु कु अन्फुसकुम व अहलीकुम नारा, ऐ ईमान वालो बचाओ बचाओ अपने आप को और अपनी औलाद को, अपने घर वालों को जहन्नम की आग से। पहला काम तो अपने आप को बचाओ, खुद नहीं बचेगा दूसरे को बचा नहीं सकता है, अपने आप को जहन्नम से बचाओ। ऐसे काम करने से बचो जो जहन्नम में ले जाते हैं, ऐसी ज़िंदगी गुजारने से बचो जिसका अंजाम जहन्नम की आग है। लेकिन सिर्फ तुम्हारा अपना काम नहीं है, तुम्हारी सिर्फ अकेली तुम्हारी जिम्मेदारी नहीं है, वो अनफुसकुम एक और ज़िम्मेदारी जोड़ दी है, वो अहलीकुम तुम्हारे घर वालों को भी बचाओ। किस चीज़ से बचाओ? नारन जहन्नम की आग से, एक ऐसी आग से, वकूदुहा अन्नास वल हिजारा, जिसका ईंधन क्या है? लोग और पत्थर हैं। बुरे लोगों को उसमें डाला जाएगा, आग और भड़केगी, उसमें पत्थर डाले जाएंगे, गंधक उसमें होगा और भड़केगी आग। लिहाजा ऐसी आग जो दुनिया की आग से बहुत ज़्यादा ख़तरनाक, भयानक और संगीन और कई गुना ज़्यादा तकलीफ़ वाली है, उस आग से अपने आप को बचाओ, अपने घर वालों को बचाओ। अगर किसी के घर को आग लग जाए और घर में बीवी बच्चे हों, और अगर वो वाकई अपने बीवी बच्चों से मोहब्बत करता है, बाहर खड़ा होकर वो देख सकता है, वो हाँ मोबाइल फ़ोन पे उसकी वीडियो शूटिंग कर सकता है, सोचिए वो अपनी जान को ख़तरे में डाल के अंदर जाके उनको बचाने के लिए कोशिश करेगा, वो तड़प जाएगा, वो दीवानों की तरह चिल्लाएगा, मेरे बीवी बच्चे अंदर हैं, मुझको बचाना है उनको, कुछ तो करो, मुझे जाने दो, या कहीं से कोई कुछ तो करे इनको बचाने के लिए। ये दुनिया की आग है, इससे ज़्यादा ख़तरनाक आग कौन सी है? जहन्नम की है। उससे बचाने के लिए हम क्या कर रहे हैं? वो यकीनी आग है, अगर बेदीनी ज़िंदगी में रही तो बहुत मुमकिन है, अगर अल्लाह ने माफ़ नहीं किया तो उस आग का ईंधन बनने के लिए इंसान तैयार रहे। अल्लाह हम सब की हिफाज़त फरमाए। लिहाजा ये जो हुक्म है कि ए ईमान वालों अपने आप को और अपने घर वालों को जहन्नम की आग से बचाओ, कैसे बचाओ? अली इब्न अबी तालिब रदी अल्लाह तआला कहते हैं इस आयत की तफसीर में, को अनफुसकुम व अहलीकुम नारा, कहते हैं अल्लिमु अनफुसकुम व अहलीकुमुल खैर, अपने आप को और अपने घर वालों को खैर की तालीम दो, खैर का इल्म उनको सिखाओ। खैर का इल्म कौन सा? इंजीनियर बनाओ, डॉक्टर बनाओ, ये दुनियावी खैर है, ये दुनिया की जहन्नम से बचाने के लिए है। यहाँ जहन्नम कौन सी? दुनिया की नहीं। कौन सी आग की बात हो रही? दुनिया की आग नहीं, ये आखिरत वाली जहन्नम की आग से बचाने की बात हो रही है। उस आग से बचने के लिए ये दुनिया की डिग्रियाँ, दुनिया का एजुकेशन ये काम नहीं आता है। उस आग से बचने के लिए वो इल्म काम आता है जो अल्लाह की तरफ से आया है, नबवी इल्म, वही का इल्म, रब्बानी इल्म, किताब व सुन्नत का इल्म। को अनफुसकुम व अहलीकुम नारा, कहते हैं अल्लिमु अनफुसकुम व अहलीकुमुल खैर, अपने आप को और अपने घर वालों को खैर की तालीम दो, खैर का इल्म सिखाओ। आप देखिए हमारे घर में कितना खैर की तालीम होती, कितना पढ़ते पढ़ाते हम लोग दीन की बातों को, सालों साल बच्चों को कुरान पढ़ना नहीं आता, सालों साल उनको अकायद इस्लाम के मालूम नहीं होते, इस्लामी अहकाम उनको मालूम नहीं होते, बच्चों को क्या मालूम होंगे, बड़ों को मालूम नहीं होते हैं। अगर ऐसा हाल रहा घरों का तो हम चाहते हैं कि फिर हमारे घर में बच्चे जहन्नम से बड़े होकर बचें, बीवी बचे, हम बचें, कैसे हो सकता है? दुनिया की जहन्नम से बचने के लिए 15 से 20 साल हम पढ़ रहे हैं, और आखिरत की जहन्नम, आखिरत की आग जो इससे ज़्यादा भयानक है, उसके लिए हमारे पास रोज़ाना एक 15 मिनट भी नहीं है। दुनिया की जहन्नम से बचने के लिए हम बच्चे को 6 से 8 घंटे स्कूल भेज रहे हैं,
और आने के बाद जब वो बोझ उठाए घर पहुंच रहा है तो फिर बोले एक्स्ट्रा क्लास गया, एक्स्ट्रा क्लास भी उसके लिए मैथ्स और साइंस का, हाँ क्योंकि मैथ्स में कच्चा है टीचर बोल चुके हैं, तो इसके लिए क्या किया है और 1 से 2 घंटे उसको पढ़ा रहे हैं। तो आप देखिए इतने घंटे पढ़ा रहे हैं और कई सालों के बाद उसका रिजल्ट आने वाला है, क्या इसी साल जॉब पे लग जाएगा? अभी तो ये फर्स्ट स्टैंडर्ड में है, उसको कितना लंबा प्रोसीजर है, 15 साल पढ़ेगा, ग्रेजुएशन होगा, उसके बाद मालूम नहीं हाँ MSc करेगा या फलां कोर्स करेगा, उसके बाद उसको जॉब लगने वाला है, खुशहाल रहेगा। तो दुनिया में फ्यूचर के ड्रीम के हिसाब से आज से कोशिश है, क्या हमारा फ्यूचर सिर्फ दुनिया में है? आखिरत वाला फ्यूचर हमारा नहीं है, वो ऐसा फ्यूचर है जो यकीनी है। यहाँ तो फेल हो सकता है, या इम्तिहान में भी फेल हो सकता है, यहाँ अचानक उसका दिमाग ख़राब भी हो सकता है, या अच्छा दिमाग रहा पढ़ पढ़ के अच्छा आगे तक बढ़ के सब पास भी हुआ, अच्छे मार्क्स भी लाए, जॉब नहीं मिल रहा, ये भी हो सकता है। कितने नौजवान हैं जिनको सब कुछ पढ़ के भी जॉब नहीं है, तो सिर्फ इस उम्मीद में कि नहीं इसका फ्यूचर अच्छा होना चाहिए हम इतना सब वक्त उसको दे रहे हैं, लेकिन हम आखिरत की जहन्नम से बचाने के लिए, आखिरत में अच्छा फ्लैट उसको मिले, अच्छी सोसाइटी में जगह मिले, वहाँ भी तो है ना मामला, ये दुनिया में फ्लैट मिले, अच्छी सोसाइटी मिले, अच्छी सवारी उसके पास हो, अच्छे कपड़े उसके पास हो, अच्छे खाना खा पी के खुश रहे भाई, दुनिया के हिसाब से वहाँ इससे अच्छी सोसाइटी, इससे अच्छे लिबास, इससे अच्छी सवारियाँ, इससे अच्छे घर, इससे अच्छे खाने, इससे अच्छा लोकेशन, इससे अच्छी सारी यानी मौसम, इससे अच्छी इज्जत, उसके लिए क्या कर रहे हैं हम लोग, उसकी कितनी फिक्र है? नहीं है, क्यों नहीं है? यकीन की कमज़ोरी, यकीन की कमज़ोरी और गफलत और दुनिया की अहमियत दिलों में ज़्यादा होना है ना, आखिरत भी है ना, कौन बोला नहीं है, ऐसे हैं हम लोग आज, लेकिन दुनिया दुनिया है ना, दुनिया में नहीं करेंगे तो कैसा होगा, आखिरत है, आखिरत भी है, मानते ना, कौन नहीं मानता आखिरत को, मानते हैं हम लोग भी आखिरत को, वो हमारे लिए एक एक्स्ट्रा क्लास की तरह हो गया है, एक एक्स्ट्रा चीज़ है हमारे लिए, वो भी है, मानते ना हम लोग उसको भी, वो हमारी पूरी शख्सियत पर छाई हुई चीज़ नहीं है, वो डर हमारे सर पर नहीं है, हर वक्त हमारे सर पर वो फिक्र हो ऐसा नहीं है, कभी तो खुद बस उनके आती हो फिक्र, एकदम वो उस पूरा दिन रहती हो फिक्र, बल्कि बासौकात मस्जिद से निकलने तक रहती, फिर किसी के घर तक जाने तक रहती है, उस दिन पूरे घर में वो सब चेंज कर देता है, अगले दिन वापस बीवी रिसेट कर देती है। अगर ये हाल हमारा है तो हम कैसे बचेंगे जहन्नम से? तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने यहाँ पर इस बात का हुक्म दिया है कि तुम अपने आप को और अपने घर वालों को जहन्नम की आग से बचाओ, और इसकी तफसीर में अली इब्ने अबी तालिब रदी अल्लाह तआला बताते हैं ये शुरुआत कहाँ से होती है, कि हम घर वालों को जहन्नम से बचाएं का मतलब ये है कि जहन्नम वाले आमाल से बचाएं, जहन्नम वाले आमाल से बचाने के लिए तालीम और तरबियत बुनियाद है, अगर इसको सही गलत की तमीज़ हो जाए और इसका मिजाज उसके मुताबिक बन जाए तब जाकर वो बुराइयों से बच के भलाइयों का करने वाला बनेगा। तो शुरुआत कहाँ से होती है? तालीम से, इसीलिए अल्लाह ने पहली वही नाजिल की कौन सी? इकरा, पढ़। अल्लज़ी अल्लम बिल क़लम, अल्लाह ने क्या कहा? जिसने कलम से तालीम, और क्या कहा? अल्लम अल इंसान मा लम यअलम, वो इल्म जो अल्लाह की तरफ से आता है उस इल्म के ज़रिए से एक इंसान जहन्नम से बच सकता है। आइए देखते हैं औलाद की तरबियत की कितनी अहमियत दीन में है, बहुत ज़्यादा तफसील से इसको नहीं देखेंगे, एक दो बातें इसमें देखेंगे। नंबर एक, औलाद पर वालिदैन की तरबियत का बहुत गहरा असर पड़ता है, क्योंकि वो पहले टीचर होते हैं और पहले रोल मॉडल होते हैं, उनकी बात हमेशा सही होती है, बच्चे के लिए माँ बाप की बात हमेशा सही होती है। इसीलिए आप जब बच्चे खेल रहे होते हैं आप उनको देखिए, हमारे अबू बोलते हैं ऐसा नहीं ऐसा है, हमारी अम्मा बोलती हैं ऐसा नहीं करना, ये गलत रहता, तो उनके नज़दीक उनका जो इंसाइक्लोपीडिया होता है वो माँ बाप होते हैं, उनका जो मैनुअल होता है वो माँ बाप की तरफ से ही
पब्लिश होता है। जो माँ बाप बोल दिए वो कानून है, क्योंकि बच्चों को उन पर भरोसा होता है, बच्चों के अंदर मानने का मिजाज होता है इल्म के एतबार से। जो माँ बाप बताएं उसको सही मान लेते हैं, वो कोरे कागज़ की तरह होते हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, मा मिन मौलूदिन इल्ला यूलदु अलल फितरा, जो भी बच्चा पैदा होता है वो फितरत पर पैदा होता है, यानी फितरत इस्लाम पर पैदा होता है। और फितरत इस्लाम क्या है? समिअना व अताना, हमने सुना और हमने माना। उनमें सुनने और मानने का मिजाज होता है। आप देखिए बच्चों को आप बिठा के कुछ बातें समझाने की कोशिश कर, आँख ही बड़े करके सुनते, हाँ ऐसा मानते वो लोग। माँ बाप गलत बात भी बोले तो मानते वो लोग। झूठ झूठ कितना भी बाहर मत जाओ, बाहर भूत है, वो भूत जिंदगी भर भूत बैठ जाता है उसके जहन में, अकेले अंधेरे में भी वो आदमी नहीं जा पाता है। माँ बाप की आप देखिए उनका वो जो उसके दिमाग में डालते हैं वो कितना ज़्यादा पुर असर होता है, कि बहुत से बच्चों को माँ बाप जो भूत से और जिन्नात से और इस तरह से डराते हैं, बाद की उम्र में जब वो मानता है कि ये भूत वूत कुछ होता नहीं है, फिर भी अकेले में डर लगता है उसको अंधेरे में, जबकि अकल बोल रही अरे नहीं रहता, अकेले में बोलता भी, रात में उठ के जब किचन में जाता नहीं रहता भूत, बोलता खुद से, लेकिन डर एक रहता, पीछे बार बार पलट के देखता कोई आया तो नहीं, होता सबका मालूम है हमको, कई लोग बोलते हैं ऐसा होता, हालांकि मैं मानता हूं नहीं है, लेकिन जो जहन में बैठा हुआ है किसने बिठाया? माँ बाप ने। तो वो जो गलत बातें जो जहन में बिठाई हुई होती हैं उनको रिजेक्ट करने के बावजूद भी वो उसके दिल से निकल नहीं पाती। आप सोचिए कितना अहम है ये चीज़, इंसानियत की शख्सियत का हिस्सा बन जाती, हार्ड वायर्ड जिसको आप बोलते हैं वो बन जाता उसके अंदर, निकल नहीं पाता, वो उसका हिस्सा बन जाता उसके दिमाग का। लिहाजा माँ बाप की तरबियत, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, मा मिन मौलूदिन इल्ला यूलदु अलल फितरा, जो भी बच्चा पैदा होता है वो फितरत पर पैदा होता है, यानी उसके अंदर मानने का मिजाज होता है, जो भी बताओ मानेगा, उसके अंदर रेजिस्टेंस नहीं होता है, उसके अंदर मुखालफत नहीं होती है, क्योंकि उसके पास पुराना कोई डेटा होता नहीं। बाद में क्यों नहीं मानता? नहीं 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 ऐसा नहीं है, हम तो ऐसा सुने थे, हम तो ऐसा देखे, लोग तो ऐसा बोलते हैं, उसके पास डेटा पहले का होता है इसलिए नई मालूम एक्सेप्ट नहीं करता। बच्चे के पास कुछ नहीं रहता, वो ब्लैंक होता है, तो नए इल्म के लिए ऑपोजिशन के लिए कुछ उसके पास होता नहीं है, वो मान लेता है उसको। फिर फरमाया, फअबवाहु युहव्विदानिही व युनस्सिरानिही औ युमज्जिसानिही, फिर ये उसके माँ बाप होते हैं, अबवाहु बाप भी और माँ भी, बच्चे के बनने बिगड़ने में बाप का भी हिस्सा होता है और माँ का भी। फअबवाहु युहव्विदानिही व युनस्सिरानिही औ युमज्जिसानिही, फिर उसके माँ बाप होते हैं जो उसे या तो यहूदी बना देते हैं, या उसे ईसाई बना देते हैं नसरानी, या फिर उसे मजूसी बना देते हैं मुशरिक, आग को पूजने वाला, यहूदी नसरानी या मुशरिक, कौन बना था? माँ बाप। पैदा कैसा होता? वो फितरत पर, फितरत पर पैदा होता। का ये मतलब नहीं कि उसको नमाज के अरकान मालूम होते हैं, तौहीद की अकसाम मालूम होती, नहीं, फितरत पर पैदा होता है का मतलब ये है कि इस्लाम का मिजाज उसके अंदर होता है कि जो भी बताया जाए उसको माना जाए, जो भी इल्म आए उसे वो तस्लीम कर ले, कबूल कर ले। तो ये जो कबूलियत का मिजाज होता है बचपन में बच्चों में होता है, लेकिन माँ बाप उसको गलत मालूम देकर उसको बिगाड़ देते हैं, तो उसके ज़िम्मेदार कौन होते हैं? माँ बाप। इस हदीस को इमाम अल बुखारी और मुस्लिम दोनों ने रिवायत किया है। दूसरी बात ये कि ये ज़िम्मेदारी जहाँ बच्चों पर असर होता है, एक तो ये बात, इससे मालूम होता है कि कितना अहम है बच्चों को बेहतर बनाना। दूसरा ये कि क़यामत के दिन इसका सवाल भी होने वाला है, यानी एक ऐसी चीज़ है जो ऐसी छूटने वाली नहीं है, क़यामत के दिन इसका सवाल होगा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, इन अल्लाह ताला साइलुन कुल्ल राइन अम्मस्तरआहु, अल्लाह ताला हर चरवाहे से,
हर निगरान से, हर सरपरस्त से, हर गार्डियन से, जिसकी भी जिम्मेदारी अल्लाह ने उस पर डाली थी, क़यामत के दिन पूछने वाला है, सवाल करने वाला है, हिसाब लेने वाला है। अहफ़ज़ा ज़ालिका अम ज़य्याहू, जो जिम्मेदारी उसको दी थी अल्लाह ताला ने, जो उसकी मातहत में जिन लोगों को उसकी मातहती में दिया था, उनको उसने उनकी हिफाजत की, बचाया या उनको ज़ाय कर दिया। जो ज़िम्मेदारी अल्लाह ने दी थी, उस ज़िम्मेदारी को उसने सही ढंग से संभाला या उसको ज़ाय कर दिया, अल्लाह पूछेगा। चाहे वो बकरियाँ हों, चाहे वो कौम हो, चाहे वो औलाद हो, जिसका भी सरपरस्त अल्लाह ने उसको बनाया, क़यामत के दिन उसके बारे में पूछ होने वाली है। हत्ता यसअल रजुला अन अहले बैतिही, यहाँ तक कि अल्लाह ताला हर घर वाले से उसके घर वालों के बारे में सवाल करेगा, हर इंसान से, हर आदमी से उसके घर वालों के बारे में सवाल करेगा कि तूने इनको बनाया कि बिगाड़ा, तूने इनको बचाया कि बर्बाद किया। उस वक्त अल्लाह ताला को क्या जवाब देंगे हम, इसकी तैयारी आज हमको करना है, इसकी तैयारी हमको आज करना है। अल्लाह ताला हर एक से पूछने वाला है। इस हदीस को इमाम अन्नसाई और इब्न हिब्बान ने रिवायत किया है, सही अलजाम सगीर, हदीस नंबर 1774 और हदीस हसन दर्जे की है। इसी तरह से औलाद की तरबियत में जितना बाप का हिस्सा है उतना माँ का भी हिस्सा है, और जितना माँ पर ज़िम्मेदारी उतनी बाप पर भी है। अक्सर होता यह है कि बाप माँ पर ज़िम्मेदारी ढकेल देता है, और बाज़ औक़ात माँ बाप की तरफ ज़िम्मेदारी ढकेल देती है, ये आपका काम है, वो कहता तुम्हारा काम है, वो कहता मैं बाहर का काम करता हूँ, ये सारी ज़िम्मेदारी में मैं कैसे करूँ, तुमको ला के खिलाएगा कौन, वो कहेगी घर का काम ये सब झाड़ू पोछा ये सब कौन करेगा, फिर ये पढ़ाते बैठो इनको। तो इसी जो है जंग में बच्चे बन नहीं पाते हैं, ये उस पर ज़िम्मेदारी डालता, वो इस पर ज़िम्मेदारी डालती है, और नतीजा इसका नुकसान किसको होता है, औलाद को। हर एक अपना पल्ला झाड़ते हैं, हर एक ये करता है कि नहीं हमारी ज़िम्मेदारी नहीं है, और इसमें ज़ाय कौन होता है, बच्चे। हदीस में बताया गया है कि दोनों की ज़िम्मेदारी है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, अर्रजुलु राइन अला अहली बैतिही, आदमी अपने घर के पूरे अफराद के ऊपर सरपरस्त है, निगरान है, ज़िम्मेदार है। वलमरअतु राइयतुन अला बैति ज़ौजिहा व वलदिही, और औरत अपने शोहर के घर और उसकी औलाद पर सरपरस्त और निगरान है। फकुल्लुकुम राइन व कुल्लुकुम मसऊलुन अन रईयतिही, तो तुम में से हर एक सरपरस्त है और उससे उसके मातहतों के बारे में पूछ होने वाली है। इस हदीस को इमाम अल-बुखारी ने किताबुल निकाह हदीस नंबर 5200 और इमाम मुस्लिम ने किताबुल इमारा हदीस नंबर 1829 पर रिवायत किया है, और यह हदीस मुत्तफ़क़ अलैह है। तो इस हदीस में बताया गया है कि आदमी अपने पूरे घर वालों के ऊपर सरपरस्त है, उनकी दीनदारी, उनका खाना पीना, उनकी ज़िम्मेदारी उस पर है, उसकी निगरानी उसके ऊपर है, और फिर उसकी गैर मौजूदगी में उसकी बीवी घर में रहेगी और फिर बच्चों की निगरानी वो करेगी। लेकिन ये नहीं है कि बीवी पर है और शोहर पर नहीं, नहीं, बीवी पर तो घर और बच्चे इनकी ज़िम्मेदारी है, और शोहर पर घर वालों की भी ज़िम्मेदारी है, बीवी की भी है, सिर्फ बच्चों की नहीं, उस पर किसकी भी ज़िम्मेदारी है, बीवी भी सही चल रही कि नहीं, पर्दा कर रही कि नहीं, नमाज पढ़ रही कि नहीं, और बच्चों की तरबियत ठीक से कर रही कि नहीं, उसकी ज़िम्मेदारी है। तो जहाँ बीवी ज़िम्मेदार है शोहर भी है, जहाँ शोहर पर ज़िम्मेदारी है बीवी पर भी है, दोनों मिल के ज़िम्मेदारी को अगर निभाएं आपस में लड़ने की बजाय, दोनों मिलकर अगर इसको एक दूसरे का ताउन करके अपने बच्चों के फ्यूचर को बेहतर बनाने के लिए कोशिश करें, तो वो घर बेहतर बन सकता है, वो घर और घर के अफराद और ख़ास तौर से बच्चे अच्छे बन सकते हैं। तो यहाँ तीन बातें हमने देखी। नंबर एक, वालिदैन का बच्चों पर बहुत असर होता है, माँ बाप बच्चे को बनाते या बिगाड़ते हैं।
दो, क़यामत के दिन माँ बाप से ख़ास करके आदमी से पूछ होने वाली है। कोई कहे औरत से कैसे होगी, तो अगली हदीस में वो भी हैं, तुम में से हर एक सरपरस्त हैं और उससे उसके मातहतों के बारे में पूछा जाएगा, तो मर्द से पूरे घर के बारे में पूछा जाएगा, औरत से जो उसकी ज़िम्मेदारी थी शौहर की गैर मौजूदगी में घर और घर में बच्चों की, तो क़यामत के दिन उससे भी पूछा जाने वाला है। तो यहाँ तो आपस में एक दूसरे से अपनी ज़िम्मेदारी से भाग सकते हैं, क़यामत के दिन अल्लाह से भाग सकेंगे नहीं। इसकी तैयारी देखना है कि हमने कितनी की है। आइए अब देखते हैं कि बच्चों में उमूमन क्या बुराइयां पैदा होती, खुसूसन छोटे बच्चों में। अब शुरुआत से ही हम लोग देखते हैं जो छोटे बच्चे होते हैं उनमें बिगाड़ जो आता है वो पचासों किस्म की चीज़ें हैं, सारी चीज़ों को हम नहीं देख सकते, लेकिन उनमें बहुत सारी चीज़ें जो आम होती हैं, ये बिगाड़ ये बिगाड़ ये बिगाड़ ये ख़राबी उनमें होती है, माँ बाप को उसका ख्याल रखना चाहिए, ध्यान देना चाहिए, वो क्या चीज़ें हैं, तो एक एक करके इसको हम देखेंगे। नंबर एक, जो उमूमन छोटे बच्चे होते हैं पाकी नापाकी का ख्याल वो नहीं रखते हैं, गंदगी से बचने का मिजाज उनमें उमूमन नहीं होता है, और माँ बाप भी इस पर ध्यान नहीं देते हैं। बच्चा पेशाब करके उसी में खेल रहा है तो उनको भी कोई तवज्जो उसमें बार बार कौन साफ करे भाई। या थोड़े और बड़े होते हैं, यहाँ वहाँ जाते हैं, बाहर खेलते हैं, गटर में गेंद चली गई वैसी उठा ली, कपड़ों से पोंछ लिया और खेलना शुरू किया, घर में आए उसी हाथ से बर्तन में पानी के बर्तन में हाथ डाल दिया, पानी पिया, फिर भागे खेलने के लिए। माँ बाप ध्यान नहीं देते हैं, ख़ास करके माँ ध्यान नहीं देती है बाज़ औक़ात। तो बच्चों को पाकी नापाकी के ताल्लुक से ध्यान देना, छोटा बच्चा है ठीक है खुद टॉयलेट में जा सकता है, लेकिन पेशाब धोता है कि नहीं धोता है कौन ध्यान देता है उसके ऊपर, वो जाके पेशाब करके आता है और वापस से सो जाता, तो उसने पेशाब धोया कि नहीं धोया, अगर वो गंदे पांव लेकर बेड पे आता है इस ये तो टेंशन आपको है, लेकिन अगर वो पेशाब करके पानी से सफाई नहीं करता है तो उसका ध्यान आप कितना देते हैं। और बाज़ औक़ात ये जो बीमारी है ये तरबियत की कमी बात की ज़िंदगी में भी हिस्सा बनती है ज़िंदगी का। कोई आदमी कहे चलो भाई नमाज का वक्त हो गया, चलो क्या नहीं है, हाँ तहारत नहीं है, आदमी अच्छा खासा ऐसे प्रेस किए हुए कपड़े हैं ज़रा सा धब्बा उसको बर्दाश्त नहीं होता, हाँ ज़रा धूल लग जाए तो कहीं आइसक्रीम खाने के लिए कहीं बैठता है सीढ़ियों पर तो अरे कैसे बैठूं, पाँच मिनट तक देखता रहता है सही जगह कौन सी है, हाँ और बैठेगा भी तो फिर रुमाल निकालेगा बिछाएगा उसके ऊपर बैठेगा उठेगा झाड़ेगा देखेगा अकेला इतना, और पेशाब करता तो पानी नहीं लेता तू, जो वाकई गंदगी है उसका एहसास नहीं है, और धूल मिट्टी से बच रहा लेकिन नजासत से नहीं बच रहा, तो सफाई और तहारत में फ़र्क उसको मालूम नहीं है। सफाई के बारे में तो सीरियस है लेकिन तहारत के बारे में सीरियस नहीं है, तो ये कहाँ से शुरू होता है, बचपन से माँ बाप नहीं सिखाते, बेटा पेशाब करोगे पानी से सफाई करना और हाथ धोना ये करना सारी चीज़ें उसको सिखाई जाए अगर बचपन से उसकी उसका रूटीन बन जाता है। आपको करना क्या है, बच्चों को सही चीज़ें उनकी ज़िंदगी का रूटीन बन जाए, उसका सिस्टम सही हो जाए, बस उसके बाद उसकी ज़िंदगी सही होगी। तो बचपन से हम सोचते हैं अभी थोड़ा, अब बाज़ औक़ात नानी अम्मा दादी अम्मा भी मुजरिम रहती इसके अंदर, बच्चों को अगर माँ बाप भी सिखाने लगे अरे इतना छोटा बच्चा उसको इतनी बड़ी बड़ी बातें सिखाओगे, छोड़ो कुछ नहीं होता बच्चे ऐसे ही रहते, तो ये भी गलत है। बल्कि बच्चों को ठीक है बच्चे शरारत करेंगे वो अपनी जगह है, लेकिन गंदगी इतने बड़े बच्चे जो खुद से जाके टॉयलेट करके आ सकते हैं, आप उनको अगर पेशाब धोना नहीं सिखा रहे तो कहीं ना कहीं आपकी ज़हनियत में ख़राबी है, ये सिखाना चाहिए उनको। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पेशाब के मामले को कितना संगीन बताया है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं तनज़्ज़हु मिनल बौल, पेशाब से बचो, पेशाब की गंदगी जिस्म पर कपड़ों पर उड़ने से लगने से बचो, तनज़्ज़हु मिनल बौल, पेशाब से एहतियात करो,
فَإِنَّ عَامَّ عَذَابِ الْقَبْرِ مِنْهُ, اس لیے کہ عام طور سے قبر کا عذاب اسی وجہ سے ہوتا ہے. سوچئے آخرت کی پہلی منزل, آخرت کی منزلوں میں سے پہلی منزل کون سی ہے؟ قبر کی منزل ہے, اور وہاں پر عذاب کس وجہ سے ہوتا ہے؟ عام طور سے فَإِنَّ عَامَّ عَذَابِ الْقَبْرِ مِنْهُ, عام طور سے قبر کا عذاب اسی وجہ سے ہوتا ہے, یعنی زیادہ تر لوگوں کو قبر میں عذاب پیشاب کی وجہ سے ہوتا ہے. اور اس کو ہم کیا لے رہے ہیں؟ لائٹ لے رہے ہیں. بلکہ آپ حدیث جانتے ہیں, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں آپ جا رہے تھے, آپ کو عذاب سنایا گیا اللہ کی طرف سے قبر میں, دو لوگ تھے, دو قبریں تھیں, آپ نے فرمایا انہما لیعذبان وما یعذبان فی کبیر, ان دونوں کو عذاب ہو رہا ہے. اور کوئی بہت بڑا, انہوں نے کوئی ایسا کسی کی جائیداد ہڑپی یا کچھ اس طرح کا بڑا, اس طرح کا گناہ نہیں ہے جس سے بچنا مشکل ہو یا بہت بڑا سنگین اس طرح کا معاملہ ہو. بچنے کے اعتبار سے یہ چیزیں آسان تھیں, بچنے کے اعتبار سے یہ چیزیں کیا تھیں؟ آسان تھیں. ان میں سے ایک چیز کیا تھی؟ فاما ھذا, یہ جو فلاں ہیں, لا یستنزہ من البول, اور دوسرے کے بارے میں کیا فرمایا؟ کان یمشی بالنمیمہ, یہ پیشاب سے احتیاط نہیں کرتا تھا, پیشاب کے قطروں سے احتیاط نہیں کرتا تھا, اور دوسرا چغل خوری کرتا پھرتا تھا. تو پیشاب کے قطروں سے اپنے آپ کو بچانا یہ کتنا اہم ہے. بچوں کو اس طرح کی جو گندگی کے معاملات ہیں اس سے بچانا چاہیے. ایسے بچے جو تھوڑا سمجھتے ہیں, ایک دم ہی گود میں بچہ ہے, آپ اسے کہیں کہ گود میں پیشاب نہیں کرنا تو یہ تو بیوقوفی ہے, کیونکہ اس کو تو معلوم ہی نہیں, شعور ہی نہیں اس کو. لیکن جیسے جیسے شعور آتا ہے بچوں کو اور وہ چلنے پھرنے لگتے ہیں, خود سے ٹوائلٹ جاتے ہیں, ایسے بچوں کو پیشاب کے معاملے میں اور پھر اس کے بعد بھی ان کو اس طرح کے معاملات میں احتیاط کرنے والا بنانا چاہیے کہ نجاست کی معرفت ان کو ہو, گندگی کیا ہے ان کو معلوم ہو کہ یہ گندگی ہے, اس کو چھونے کے بعد ہاتھ دھونا پڑتا ہے, ایسی چیزیں گندگی ہوتی ہیں, یہ نجاست ہے, یہ ناپاکی ہے, یہ پاؤں میں لگی ہے تو آپ کو دھونا چاہیے. تو یہ ذہن میں ان کے ڈالنا ضروری ہے. امام الدارقطنی نے اس روایت کو ذکر کیا ہے اپنی کتاب میں سنن میں اور صحیح جامع صغیر حدیث نمبر 3002, حدیث صحیح ہے. دوسری برائی جو بچوں میں پیدا ہوتی ہے وہ جھوٹ ہے. چھوٹے بچے جھوٹ بہت بولتے ہیں, کسی چیز کے حاصل کرنے کے لیے یا کسی تکلیف سے بچنے کے لیے. کھیلتے کھیلتے گلاس پھوڑ دیا, اب کمرے میں کوئی نہیں ہے, وہی بچہ ہے, آپ آگے پوچھو اس کو تو پھوڑا؟ نہیں بولتا ہو. اچھا بعض لوگ یہ کہتے ہیں بچے کبھی جھوٹ نہیں بولتے, بے وقوف آدمی ہے یہ. بچوں کی گواہی اسی لیے نہیں لی جاتی ہے کہ وہ جھوٹ کی برائی ان کو معلوم نہیں ہے. علماء کیا کہتے ہیں کہ گواہی کے لیے شعور کا ہونا ضروری ہے, بچے کو گواہ نہیں بنا سکتے آپ. اگر بچے کو گواہ بنائیں گے تو کئی انسانوں کی زندگیاں برباد ہو جائیں گی, کہ بچے من کے سچے ہاں لیکن بات کے سچے ضروری نہیں ہیں, جھوٹ بھی بولتے ہو, جھوٹ بھی بولتے ہیں. اسکول کے بارے میں آپ بچوں سے پوچھیے, بہت ساری باتیں جھوٹ بولتے ہیں, کیونکہ ڈر کی وجہ سے وہ بعض اوقات اپنے کو بچانے کے لیے ان کا یہ ڈیفنس میکینزم ہوتا ہے کہ بچنے کے لیے کیا کرتے, جھوٹ بولتے. آپ پوچھو اس کو تو پھوڑا؟ اچھا آپ کا تھرمامیٹر کے حساب سے جواب دے گا, بیٹا تو پھوڑا نہیں ہے, بولتا ہاں بولتا ہو. لیکن آپ پوچھے تو پھوڑا ہے تو اس کو معلوم ہے کچھ تو سیلاب طوفان آنے والا ہے ابھی, تو کیا بولتا؟ نہیں. اچھا نہیں بول کے کیا کرے گا, پیچھے ہاتھ چھپائے گا یا پھر نگاہ نہیں ملائے گا, باڈی لینگویج اسے سمجھ میں آتا ہے جھوٹ بول رہا ہے, کچھ تو گڑبڑ کیا ہے اس نے. تو بچے جھوٹ بولتے ہیں ان کو. اچھا ماں باپ بھی بعض اوقات کیا کرتے ہیں, پیار سے پوچھتے ہیں بیٹا تو بوڑھا نہیں ہے؟ ہاں وہ دھوکے میں آتا پہلی بار, ہمیشہ نہیں, ہاں میں پوڑا, پھر دھلائی کرتے اس کی بدتمیز, کہیں کا ٹھیک سے کام گھر میں کرنے نہیں آتا, کل یہ پھوڑا تھا آج یہ پھوڑا, اسے سب پھوڑ دے گا, سر میرا بھی پھوڑ دے. بعض اوقات ہم اس سے اگلواتے ہیں, اگلوانے کے بعد پٹائی جب کرتے ہیں تو وہ ریکارڈ کر لیتا اس بات کو, آئندہ دھیان دینا,
आइंदा आप प्यार से भी पूछो तो नहीं बोलता हो, नहीं नहीं मैंने पढ़ा होता, मैंने नहीं किया होता। तो ये बच्चों को सच बोलने की तरबियत देना इतना आसान नहीं है। आप कानून घर में ऐसा बनाए, बेटा तुम सच बोलोगे सजा नहीं मिलेगी, झूठ बोलोगे मुझको समझ में आता है मैं पिटाई करूंगा, तुमको सच बोलना होगा, अगर तुम सच बोल दोगे छोड़ दूंगा मैं। हाँ सजा पिटाई वाली नहीं मिलेगी, दूसरी मिलेगी, लेकिन सीरियस सजा नहीं होगी, क्योंकि तुम्हारे सच बोलने की वजह से सजा कम हल्की हो जाएगी। घर में सिर्फ तुमको झाड़ू मारना पड़ेगा दो दिन तक, कोई भी ऐसी सजा आप दे सकते हैं, हल्की सजा जो उनके लिए डिसिप्लिनरी हो, ये नहीं कि इतना पिटाई कर दिए कि उसको मतलब चक्कर चक्कर आ रहा, दम घुट रहा उसका, ऐसा नहीं। तो अगर उसको मालूम होता है कि सच बोलने से सजा कम हो जाती है तो वो बोलेगा। बाज़ औक़ात हम खुद बच्चों को झूठ बोलने पर मजबूर करते हैं, तो माँ बाप की तरफ से और खुद हमारी तरबियत का भी तो असर रहता है उसके अंदर। हमको जब फ़ोन आता, कहाँ है, ऑफिस से फ़ोन आ रहा है, कहाँ पहुँचे, बोले अभी चौक में हूँ। बच्चा बोल रहा है ये कौन सा चौक है भाई, हाँ घर के अंदर पलंग पे बैठे हुए हैं और मैं अभी चौक में हूँ, बस पहुँचा अभी। तो बच्चा देखता हाँ झूठ बोलना, झूठ बोलने में होता, जहाँ पकड़े नहीं जा सकते हैं वहाँ झूठ बोल सकते हैं, वह हमसे सीखता है। तो बच्चों की जो है दूसरी जो बुराई बच्चों में पैदा होती है, जो कि एक बहुत बड़ी बुराई है, हमारे यहाँ झूठ बोलना इतना कोई सीरियस चीज़ नहीं माना जाता, झूठ मुनाफिकीन की सिफत है। झूठ किसकी, आप सूरह बकरा शुरू कीजिए, आपको पहली चीज़ मिलेगी क्या है, वलहुम अज़ाबुन अलीम बिमा कानु यकज़िबून, उनके लिए दर्दनाक अज़ाब है क्योंकि झूठ बोलते थे ये लोग। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने झूठ को कोई मामूली चीज़ नहीं है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खड़े हुए और कहा कि मैं अगर कहूँ पीछे लश्कर है जो हमले के लिए तैयार है, क्या तुम मानोगे, कहा हाँ, इसलिए कि हमने कभी आपसे झूठ नहीं सुना। अस्सादिकुल अमीन, तो झूठ कोई मामूली चीज़ नहीं है। झूठ बाकी ज़िंदगी में आप देखिए कितने खतरात और कितनी मुसीबतें लाता है। बचपन से उनको सच बोलने की आदत डालना, बचपन से उनको सच बोलने की आदत डालना। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं व इन्नल कज़िबा यहदी इलल फुजूर व इन्नल फुजूर यहदी इलल नार, झूठ झूठ गुनाह की तरफ ले जाता है, झूठ गुनाह तक पहुँचाता है, और व इन्नल फुजूर यहदी इलल नार, और गुनाह जहन्नम तक ले जाते हैं। यानी आदमी की ज़ुबान बिगड़ती है, ज़िंदगी बिगड़ती है और आखरत बिगड़ती है। पहले क्या बिगड़ती, जुबान, झूठ बोलने वाला बनता है। एक झूठ को छुपाने के लिए फिर 10 मकर फरेब करने पड़ते हैं, 10 झूठ घड़ने पड़ते हैं उस झूठ को बचाने के लिए, पकड़े जाने के लिए, और फिर ज़िंदगी बिगड़ती है और आदमी का मिजाज का हिस्सा वो बन जाता है और वो जहन्नम में चला जाता है। तो बच्चों को झूठ से बचाना चाहिए, इसलिए कि झूठ जहन्नम में ले जाता है, झूठ कैरेक्टर को बिगाड़ता है। तो ये हदीस जो मैंने ज़िक्र की इमाम अल-बुखारी ने किताबुल अदब में, हदीस नंबर 6094, और सही मुस्लिम किताबुल बिर वसीला वल आदाब, इसमें हदीस नंबर 2607। तो इससे ये दूसरी बुराई है जिससे बच्चों को बचाना ज़रूरी है। नंबर 3 चोरी, हाँ बच्चों में ये भी चीज़ पैदा होती है। बच्चे पड़ोस के घर में गए, अब उसको खिलौना पसंद आ गया, अब जेब में डाल लिया, घर में आया और घर में खेल रहा, माँ देखी बेटा कहाँ से आया खिलौना, ये तो फलां का है ना, हाँ तो वापस दे के आओ, नहीं मुझको चाहिए, ठीक है बाहर मत ले जाना, बाहर लेके जाना मत, बताना मत किसी को। ये अगर हमारी तरबियत हो तो फिर एक दिन आएगा कि आपकी जेब से भी पैसे गायब होंगे, हाँ जेब से भी जाएंगे, तो लिया था तो झूठ तो पहले ही सीखा हुआ है, अब चोरी भी सीख गया, मैंने नहीं लिया, कसम भी खा सकता है क्योंकि उसको डर ही नहीं है, उसको प्रैक्टिस हो चुकी है, वो प्रो हो चुका है अभी इसमें झूठ बोलने में, तो कसम भी खा के बोल सकता है वो। तो बच्चे चोरी भी सीखते हैं।
बाज़ औक़ात माँ बाप बच्चों के हाथ में बार बार पैसे देते हैं, जा जो चाय खरीद। अब उसको मालूम पड़ता है ये चाबी है, दुकान में जाके देख रहा 50 चीज़ें हैं, ये कितने में, वो कितने में, वो कितने में है। ठीक है, मैं ये भी ख़रीद सकता, ये भी, यानी ये मिल गया तो ये सब मिल सकता है। तो पैसों की आदत जब उनको पड़ जाती है, आप चीज़ दीजिए बच्चे को, पैसे नहीं। ज़रा सा बहुत ज़्यादा हाँ पुराने ज़माने का लगता है ये फार्मूला, लेकिन याद रखें बच्चों को पैसे देने की आदत डालना, बच्चों को ये कम पड़ रहे अब ऐसा होता उसको, क्योंकि वो जाता दुकान में वो चाहिए और बोलता है ये इतने में नहीं आता, कितने में आता, 10 रुपये में नहीं आता, ये 20 रुपये में आता, बोलता अभी 10 का और इंतज़ाम करना पड़ेगा क्योंकि वो तो चाहिए। तो 10 तो प्यार से मिल गए, 10 तो इजाज़त से मिल गए, अब घर आके बोलेगा मुझको और 10 रुपये चाहिए, 10 बस हो गए जा, वो बोलेगा नहीं चाहिए तो सही, तो अब क्या करेगा वो, अब वो माँ जो है हाँ वहाँ पैसे रखती है, कहाँ पर रखती है, फ्रिज के ऊपर या फलां जगह, हाँ उनकी अपनी एक जगह होती है, औरतों की जेब तो होती नहीं, औरतों को जेब तो नहीं बनाते क्योंकि कपड़े ख़राब हो जाएंगे, हाँ उसका डिज़ाइन उसका शेप ख़राब होगा कुर्ते का, तो जेब ही नहीं बनाएंगी। अब क्या होगा, यहाँ वहाँ रखेंगी, बच्चा देखता हाँ ये ख़जाना है, यहाँ पर मिलते पैसे, चुपके से आके कौन हिसाब रखता है पैसे वहाँ पे, कितने थे कितने, यहाँ कोई लिया के पैसे, सब बोलते नहीं, जो नहीं किए वो तो नहीं बोलते हैं, जो किया वो भी उनसे ज़्यादा पावरफुल नो बोलता, नहीं मैंने लिया। तो इस तरह से धीरे धीरे आज 10 रुपये लिया, कल 100 लेगा, परसों ऑफिस में चोरी करेगा, परसों उसके बाद मस्जिद में चोरी करेगा, कुछ भी कर सकता है। छोटी चोरी बड़ी चोरी की ताकत पैदा करती है और उसकी ट्रेनिंग देती है कैसे उसको हैंडल करना है, बच्चा ज़िंदगी में बिगड़ जाता है। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चोर पर लानत की है, लान अल्लाहु सारिका, आप फरमाते अल्लाह की लानत हो चोर पर। अगर हम अपने बच्चों को चोरी सिखा रहे हैं या चोरी पर खामोश बैठे हुए हैं, उनकी इस्लाह नहीं कर रहे हैं, तो आप बताइए हम अपने घर के अंदर लानत वाले अफराद की परवरिश कर रहे हैं, अल्लाह की लानत जिन पर है। अगर वो बड़े होंगे और बड़े होकर शऊर आने के बाद भी चोरी करता है, तब तो जाहिर बात है गुनाहगार होगा। ठीक है, छोटा बच्चा है गुनाहगार नहीं होगा, इसलिए कि कलम उससे उठा लिया गया है। लेकिन अगर फिर भी वो मिजाज का हिस्सा बन जाए, बड़ा होने के बाद भी करे, तो एक तो उस पर लानत होगी, दूसरे आप भी लानत के हकदार होंगे। क्यों? क्योंकि उसकी लानत में आपका भी तो हिस्सा है। लिहाजा बच्चों को चोरी पर खामोश नहीं रहना। अगर आपके बच्चे ने पड़ोस से कोई चीज़ चोरी करके लाया, अब आप क्या सोचते हैं, अगर ये जाके देगा उनको तो अब वो लोग क्या करेंगे, फिर आइंदा कुछ भी खोआ खो गया उनका तो फिर हमारे घर पे आके पूछेंगे तुम्हारा गुड्डू लेके गया क्या। तो हम क्या करते, अपनी इज्जत बचाने के लिए उसको बोलते घर में ही खेल, बाहर मत लेके जाए उसको। हाँ, या अगर मान लीजिए बच्चा गया दुकान में और दुकान में उसने भीड़ थी और दुकानदार ने चीज़ दी लेकिन पैसे लेना भूल गया, अब वो बच्चा घर पे खुशी खुशी आया, अम्मा दुकानदार को मैंने पैसे नहीं दिया, देखो उसने भूल गया, वो लिया ही नहीं पैसे, मेरा प्यारा बच्चा ला इधर पैसे। अगर आप ऐसा करते हैं तो आपने थोड़ी कीमत के बदले एक बहुत बड़ा नुकसान अपने बच्चे का किया। आपको क्या चाहिए, ऐसा हाँ कभी कभी भूल जाते हैं, ये नहीं बोलना कमबख्त कहीं का क्यों नहीं दिया, नहीं वो आपके आपके बता रहा है आपको आके, आप उसको बोलना देखो बेटा हम लोग ईमानदार लोग हैं, अपने घर में ऐसा नहीं चलता है, तुम एक काम करो जाओ और उसको बोलो अंकल ये पैसे जो है ना आप लेना भूल गए, और आप वेरीफाई भी करना कि उसने दिया कि नहीं दिया, जाके अंकल को बोलो फ़ोन करने के लिए, मैं फ़ोन करता हूँ, और आप बोलो कि ये बच्चा ऐसा ऐसा है दे दो उनको पैसे। तो ये तरबियत अगर आपकी होगी, आप उसको फिर आप ख़ुद इनाम दो उसको कि देखो मेरा बच्चा उसने ईमानदारी के साथ पैसे दिया और ये चीज़ मेरी तरफ से इसकी ईमानदारी पर इनाम है, और 4 बच्चों के सामने आप बोलो उसको, घर वालों के सामने, बड़ों के सामने, बुज़ुर्गों के सामने आप बोलो उसको कि देखो ये बच्चा ऐसा किया, इतना मेरा बच्चा कितना अच्छा है, ऐसा ऐसा उसने किया। जब वो इस तरह से नोबेल प्राइज़ मिलता हुआ देखेगा अपने आप को, तो उसके अंदर ये पैदा होगा कि वाकई ये चीज़ अच्छी है और इससे इज्जत मिलती है। अभी वो इतना मुखलिस नहीं बना, अभी वो चीज़ों से ही सीखेगा, वो इनाम से सीखेगा,
कल को जाके अल्लाह के नाम की चाहत पैदा होगी, वो बाद की बात है, इतने जल्दी नहीं पैदा होने वाला उसको। अभी तो चॉकलेट ही चाहेगा, आइसक्रीम ही चाहेगा। आप ले जाओ उसको, ले जा के जितना पैसा दिया है उससे ज़्यादा का आइसक्रीम खिला के लाओ उसको। देखो बेटा, तुमने 20 रुपये दिए ना वापस अंकल को, ये 50 रुपये का आइसक्रीम तुमको खिला रहा हूँ मैं। इसलिए नहीं कि जितने दिए उतने का ही खिलाऊंगा। तुम्हारी ईमानदारी बहुत बड़ी कीमती चीज़ है और ये उसके बराबर नहीं है। ईमानदारी बहुत कीमती चीज़ है और ज़िंदगी में बहुत काम आती है। आप तरबियत दीजिए उसको। तो चोरी बच्चों में पैदा होती है। नंबर 4, बच्चों में जो बुराइयाँ पैदा होती हैं उनमें क्या हैं? और एक बुराई, आपस के झगड़े। बच्चे आपस में लड़ते हैं और बच्चे सब एक साथ तो पैदा होते नहीं, एक के बाद एक। बाद वाले जो बच्चे होते हैं उनसे पुराने बच्चे जलने शुरू हो जाते हैं। अभी एक बच्चा था 4-5 साल का हो गया और एक बच्चा घर में आया, अब वो देखता है अब डिवीजन होने वाला है। माँ उस बच्चे को प्यार कर रही है, मेरा प्यारा बच्चा मेरा, अब ये देख रहा है दूर से, ये आके इसमें ढंग नहीं है, वो आके उसको लेने की कोशिश करता, खींचने की कोशिश करता है। तो माँ उसको क्या करती, झिड़क के, अरे बदतमीज कहीं का, ऐसे लेते हैं नालायक, हट, उसको नुकसान पहुंचाएगा तू। और फिर और वो रोने लगता तो और उसको प्यार करती है। ये दूर से खड़े रह के देखता है कि एक ज़माने में हम भी इस जगह हुआ करते थे, हाँ, आज हमारी कुर्सी पे कोई दूसरा बैठा हुआ है। तो ये जो सुलूक देखता है तो एक फितरी चीज़ है कि उसके अंदर उसके लिए हसद पैदा होता है और वो गैर शौरी तौर पर उसको अपना दुश्मन समझ लेता है। ये मेरा कंपटीटर है, ये मेरी अपोजिशन पार्टी है। और फिर बाज़ औक़ात ऐसा भी होता है कि माँ किचन में होती है, ये जाके उसको मारता है, ऐसा भी होता है। वो उससे नफरत करता है, वो ये समझता है कि इसकी वजह से मेरा सब कुछ बुरा हो रहा है। माँ बाप का काम ये होता है कि छोटा जो बच्चा अभी पैदा हुआ है उसकी मोहब्बत के साथ साथ उस बच्चे को भी करीब करें और उसको इसका दोस्त बनाने की कोशिश करें। देखो तुम्हारा बड़ा भाई है ना, उसको प्यार करो, तुम इसको प्यार करो, देखो ये तुम्हारे लिए गिफ्ट लाया है, देखो तुम उसको कुछ दिला के उसको कहे बच्चे को गिफ्ट दो तुम। आप क्या करें, उसको आप बोलें बेटा देखो तुम्हारा छोटा भाई है ना, उसके लिए तुम गिफ्ट लो, मैं पैसे देता हूँ। और उसको गिफ्ट दिलाया और उसको भी दिलाया कुछ, नहीं कि मुझको तो कुछ दे रहे, मैं उसको क्यों दूँ। उसको एक खिलौना लिया, उसके लिए दूसरी चीज़ ली और बोलो तुम्हारी तरफ से ये छोटे भाई के लिए गिफ्ट। जब वो देगा तो उसका दोस्त बनेगा, एहसान दोस्ती पैदा करता है। जब वो खुद अपनी तरफ से गिफ्ट देगा तो वो खुद भी मोहब्बत करेगा। इस तरह से करना। फिर थोड़े बड़े होंगे फिर तो लड़ना वाजिबी है किसी न किसी वजह से, ये तकिया मेरा है, वो तो मेरा तकिया है, हाँ ये चीज़ मैं लूँगा। अगर बुक्स हैं, नोटबुक्स हैं, पेन कोई है, एक को दिया तो दूसरा लड़ेगा उसके साथ में। घर में पहले मैंने लिया था, अब्बा पहले मैंने लिया था, पहले इसने मुझको मारा, पहले उसने मुझको मारा, मैंने ऐसा बोला तो उसने तमाचा लगा दिया। हम ऐसे वक्त में क्या करते हैं, हम बाज़ औक़ात गलतियाँ कई करते हैं इसमें। नंबर 1, हम हमेशा बड़े की पिटाई करते हैं। तू बड़ा है ना, तेरे को अकल है ना, वो छोटा है ना, वो तो लेकिन उसने मुझको मारा, उसने गाली दी, आप उसको कुछ नहीं बोल रहे, मुझको बोल रहे। बाज़ औक़ात ये भी होता है, बाज़ औक़ात ये होता है कि हम बेबुनियाद पिटाई कर देते हैं। गलती एक की होती है, दोनों की पिटाई करते हैं। इंसाफ के साथ झगड़े छुड़ाना, इंसाफ के साथ उन दोनों के झगड़ों को ख़त्म करना, उनके अंदर आपस में मोहब्बत पैदा करने के असबाब इख्तियार करना, एक दूसरे को बताना देखो तुम बड़े भाई हो, तुमने उनका एहतराम इज़्ज़त करना, बदतमीज़ी इनके साथ नहीं करना, देखो ये छोटा भाई तुम्हारा है, ये छोटी बहन तुम्हारी है, तुम दोनों भाई हो, ये बहन तुम्हारी है, तुम दोनों ने मिलकर इसकी सिक्योरिटी करना चाहिए, तुम इसके भाई हो, देखो कितनी प्यारी बच्ची, इसके लिए दो दो भाई हैं और कितना मोहब्बत करते हैं उस। आप उनको फीड करो इस तरह से, उनको नेगेटिव बात मत बोलो, पॉजिटिव बात बोलो, आप उनके जहनों में डालो कि देखो कितना तुम्हारे भाई प्यार करते हैं, तो वो भी बोलेंगे, वो नहीं भी करते होंगे या उनको नाराज़गी भी होगी तो वो क्या करेंगे, उसके साथ मोहब्बत करेंगे। इनकरेजमेंट और इस तरह का पॉजिटिव मैसेज देना बच्चों को, वो ले लेते जल्दी, वो ज़्यादा उसमें मुनाजात नहीं करते हैं, उनको थोड़ा सा आप प्यार दे दो और उनको एक सही बात बता दो, मानते उसको। तो ये भी एक बड़ा मसला है कि बच्चों में हसद और बुग्ज़ और दुश्मनियाँ पैदा होती हैं
बचपन ही से और बाद की ज़िंदगी में ये चीज़ें बढ़ भी जाती हैं, जायदाद के झगड़ों पे जाके ख़त्म होती हैं। या माँ बाप से एक बच्चा नाराज़ रहता है कि आपने हमेशा उसका ख्याल रखा, मेरा नहीं रखा, और इस तरह के झगड़े, उनमें आपस में भी दुश्मनियाँ होती हैं। तो बच्चों में आपस में जो बार बार छोटी छोटी चीज़ पर वो लड़ेंगे, खेलेंगे लड़ेंगे, पढ़ेंगे लड़ेंगे, बैठेंगे लड़ेंगे, कुछ भी करेंगे लड़ेंगे। आप लोगों को ये कोशिश करना चाहिए, हमको ये कोशिश करना चाहिए कि बच्चों में आपस में मोहब्बत कैसे पैदा हो, उनको आपस में दोस्त कैसे बनाया जाए, ये बहुत ज़रूरी है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, ला तबागदु वला तहासदु वला तदाबरु, आपस में एक दूसरे से दुश्मनी मत रखो, आपस में एक दूसरे से हसद मत करो, आपस में एक दूसरे को पीठ मत दिखाओ, ताल्लुक़ क़ता मत करो। वकूनु इबादल्लाहि इख्वाना, बल्कि तुम ए अल्लाह के बंदो आपस में एक दूसरे के भाई भाई बन जाओ, या तुम अल्लाह के बंदे और आपस में एक दूसरे के भाई बन जाओ। तो यहाँ पर जो है ये हदीस हमको बताती है कि मुसलमानों का, उम्मत का मिजाज क्या होना चाहिए। तो सगे भाई हैं उनका मिजाज क्या होना चाहिए, बहनें हैं उनमें आपस में मिजाज क्या होना चाहिए। तो आपस के झगड़े बच्चों के छुड़ाना और उनको एक दूसरे से मोहब्बत करने वाला बनाना, ये बचपन ही से माँ बाप का तरीक़ा होना चाहिए। आपके दो बच्चे हैं तो ये आप ये ना करें कि एक को करीब किए और दूसरे को दूर बिठाए, आप एक को इधर लिए एक को इधर लिए, और आप कोई किस्सा उनको पढ़ के सुना रहे, कोई हदीस पढ़ के सुना रहे, और इसको भी प्यार किया उसको भी प्यार किया, और दोनों को आपस में एक दूसरे से मोहब्बत करने वाला बनाया। ये अगर आप करते हैं, अक्सर इंसाफ जो है ये आपस के झगड़ों को ख़त्म भी करता है, ये भी ज़रूरी है। तो इस हदीस को इमाम अल-बुखारी ने रिवायत किया किताबुल अदब हदीस नंबर 6065, और सही मुस्लिम किताबुल बिर व सिला वल अदब हदीस नंबर 2558। तो इस हदीस से ये बात मालूम होती है कि मुसलमान आपस में एक दूसरे के भाई हैं, और उनमें आपस में दुश्मनी, हसद और क़ता ताल्लुक नहीं होना चाहिए। नंबर 5, बच्चों में जो बुराइयाँ पैदा होती हैं उनमें एक और बुराई है, गाली देना। गाली देना, गाली एकदम गिरी हुई भी हो सकती है या कम तर किस्म की भी हो सकती है। नालायक, निकम्मा, बदतमीज़, पाजी, इस तरह के अल्फाज जो होते हैं बच्चे बाज़ औक़ात ये इस्तेमाल करते हैं, या उससे ज़्यादा बाहर जाके कुछ सीख के आते हैं, या कभी कभी उनको बाहर जाने की भी ज़रूरत नहीं पड़ती है, हाँ अब्बा जान से या अम्मा जान से भी सीख लेते हैं कि अब्बा गुस्से में आते तो कैसा गाली देते अम्मा को, वो देखते हैं, और माँ जो है कैसा गाली गलौज करती है रिश्तेदारों के साथ वो देखते हैं, बहनों के साथ वो देखते हैं, वो सीखते हैं। कभी सास और बहू के, हाँ, बैटल्स जो होते हैं उनके, उनकी जो जंगे वर्ल्ड वॉर होती हैं उनको बच्चे देखते हैं, और उनको देख के सीखते हैं कि हमारे फलां जो है हमारी माँ को कैसा बोलती है, और हमारी माँ जवाब में कितने फायर करती है, तो वो सीख लेते हैं। बच्चे और बच्चियाँ माँ बाप से भी बाज़ औक़ात गालियाँ, अक्सर औक़ात गालियाँ सीखते हैं। फिर बाहर का माहौल तो है ही, पड़ोसी हैं, रिश्तेदार हैं, स्कूल में जाते हैं, वहाँ पर कुछ ऐसे घरों से बच्चे आते हैं जहाँ गाली रोज़मर्रा का एक मामूल होता है, वो बच्चे भी गालियाँ देते हैं, एक दूसरे को गाली देते हैं, सिखाते भी हैं, नई नई गालियाँ बच्चों को मालूम पड़ती हैं, और बाज़ औक़ात बेसाख्ता बच्चों की ज़ुबान से वो गालियाँ निकल जाती हैं। माँ बाप का काम होता है कि बच्चों के खेल कूद और उनकी बातचीत की निगरानी करें, और आप अगर छोटी बुरी बात से उनको रोकेंगे तो बड़ी से अपने आप रुक जाएंगे। आपस में एक दूसरे को कभी वो कुत्ता बोलेंगे, कभी कुछ और बोलेंगे, बच्चों की ज़ुबान में जब गुस्से में बच्चे आते हैं कुछ भी बोलते हैं, इस तरह की जब वो ज़ुबान इस्तेमाल करें आप उसको बुला के, ये अपने घर में नहीं चलेगा, अभी बोला इसके बाद नहीं बोलना, यानी कि पहले आप पिटाई करें, पहले एजुकेट कीजिए, पहले सिखाइए उसको, उसकी संगीनी बताइए, ज़ुबान सही होना चाहिए, अपने घर में गलत ज़बान चलती नहीं। ये तभी मुमकिन है जब आपकी ज़ुबान भी सही हो। अगर आपकी ज़ुबान ही गलत है, आप गुस्से में आके पूरे घर वालों को जो जी में आए गालियाँ देते कि भाई वो मेरा अलग वक्त रहता तो ये भी मेरा वक्त है बोलेगा, बच्चे का भी तो वक्त होगा ना गुस्से का, कि गुस्से में आके आपके पास इतनी, यानी आपका कैरेक्टर ऐसा होना चाहिए कि आप बच्चे को बिठा के बोलो, बेटा मैं गुस्से में आता कि नहीं आता, क्यों गाली दी तुमने,
जब वो गुस्सा आया उसने मुझको ऐसा ऐसा किया, ठीक है उसने जो किया वो गलत किया, लेकिन क्या तूने जो गाली दिया वो सही है? आप हमारे पास टाइम नहीं है, मेन प्रॉब्लम क्या है? मौली साहब इतना कौन करते बैठेगा, दो तमाचे लगाए ना सब सही हो जाता है। आप ऐसा नहीं कर सकते, आपका काम है उसके, आप उसको सजा दें कि आप क्या कर रहे हैं, मतलब सुधार दिया आपने। वैसे ही जैसे कंप्यूटर खराब हुआ तो दो हथौड़े मारे तो सही हो जाता, ऐसा है ये हल नहीं है। हल ये है कि आप उसकी सोच से, उसके मिजाज से, उसकी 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 ज़िंदगी से उस चीज़ को निकालिए, नहीं है कि आप उसके करने के बाद उसकी पिटाई करके अपने दिल को तस्कीन दे के मैंने सज़ा तो दिया ना, कम से कम मैं कैसा पिटाई करता, देखे ना गलत किया तो। नहीं, आप उसको बुला के बोले बेटा तुमने ये किया, और नरमी से नहीं सख्ती से आप कर सकते। माँ बाप का सख्ती करना गलत नहीं है, लेकिन उसकी जगह होना चाहिए, उसका तरीका होना चाहिए। कि अगर बच्चे ने मान लीजिए दादा जान को गाली दिया, मेहमान आ गए थे उनको गाली दे दिया, और आप मेहमान के सामने बेटे गाली नहीं देते ये बड़े बुजुर्ग हैं, आप ऐसा उसके सामने करेंगे बच्चे की हिम्मत बढ़ेगी, वो आपको भी बोल के देखेगा, देखेंगे ट्राई करते क्या होता। उसको मालूम है डांट डपट तो होने वाली नहीं, प्यार से ही समझाने वाले हैं, वो अपने नौकर समझने लगेगा सबको, इतना भी प्यारा नहीं बनना चाहिए। इधर आओ, इधर आओ, मैं उसको मालूम पड़ेगा कि मेरे को जाना पड़ता, अथॉरिटी ये है, बॉस ये है, इधर आओ बैठो, उधर ये खड़े हो, उधर क्यों ऐसा बोले, अबू उसने फुलाने मेरे साथ ऐसा किया, खेलते वक्त मेरी बैट छीन लिया, या मेरी चीज़ छीन लिया, मेरा बैग छीन लिया, मेरा देखो कागज़ फाड़ दिया, मेरी ड्राइंग फाड़ दिया। उसको भी बुलाया, क्यों फाड़ा, क्यों ऐसा किया? वो कुछ नहीं बोल रहा, क्योंकि वो कल्प्रिट है, वो उसने गुस्से में आके किया ऐसा, कि इसको उसका पेन नहीं दे रहा ड्राइंग करने के लिए, वो खुद कर रहा, तो उसने क्या किया, खींचा फाड़ दिया, तू नहीं तो मैं भी, मैं नहीं तो तू भी नहीं। तो आपने उसको डांटा, कहा ठीक है उस तूने गलत किया, आइंदा ऐसा करेगा सजा दूंगा, और अभी ये सजा तुम्हारे लिए है कि जाओ ये पूरा चिपका के लाओ, नहीं आता जैसा भी हो जाओ चिपका के लाओ। उसको काम दिया, सजा दिया आपने, इसको खुशी हुई अंदर से, चलो हाँ कि मतलब उसने गलत किया तो ये कुछ तो ये हुआ, इसका मतलब मामला। और इसको आपने नया ला के दिया ड्राइंग का, जो भी शीट थी, ये नहीं कि अब जाओ भागो, अब मेरी ड्राइंग गई चल हट, नहीं, बड़ा ड्राइंग करने वाला मेरी पूरी जेब खत्म कर देगा। आपने उसको ला के दिया, ठीक है ये ले, लेकिन ये बता तूने गाली क्यों दिया? अब वो मानने की पोजीशन में ज़्यादा होगा कि आपने इंसाफ भी किया, आपने उसकी उसके नुकसान की भरपाई भी की, और अब आप बोल रहे ये बताओ सब ठीक है, अब तूने गाली क्यों दिया? अब उसने ऐसा ऐसा किया तो मेरे को गुस्सा आ गया, गुस्से में बोला मैं हमेशा नहीं बोलता अब ऐसा। आप बोले गुस्सा मुझको आता कि नहीं आता? मुझको भी गुस्सा आता ना, हाँ देखा ना, तो तू मुझको गुस्से में, हाँ अभी भी मुझको गुस्सा आया हुआ, मैंने तुझको गाली दिया नहीं, अम्मा को कभी गाली दिया मैं, बच्चों को दूसरों को कभी गाली सुना मेरी ज़ुबान से, कभी नहीं सुना, पूरी गर्दन हिला के बोलेगा अगर वाकई आपका ऐसा मामला है तो, अगर नहीं है तो बोलेगा उस दिन गुस्से में बोले थे ना बाप बहुत सेफ एंड सिक्योर डिप्लोमेटिकली बोलेगा वो। लेकिन अगर आपका मिजाज ऐसा कि आप गाली नहीं देते, और आप उसको डंके की चोट पे उसको आप बोल सकते कि मेरे को सुना कभी गाली देते हुए, लेकिन नहीं तो तू भी गाली नहीं दे, तू मेरा बेटा है ना, हाँ मैं तेरे से प्यार करता हूँ ना, हाँ, लेकिन गाली देता है तो फिर मैं नाराज़ हो जाऊँगा तुझसे, तू चाहता है मैं नाराज़ हूँ? ये नहीं बोलना आज के बाद आइसक्रीम बंद, खाने बंद, सब बंद, नहीं, नाराज़ हो जाओ। बच्चे के लिए ज़्यादा बड़ा डर ये होना चाहिए कि अब्बू नाराज़ हो जाएंगे, बात बंद कर देंगे, ये नहीं कि वो ये सोचे खाने को तो मिलेगा ना, आओ फिर नाराज़ हो कोई मसला नहीं, ऐसा नहीं होना चाहिए। आपका अटैचमेंट मैटर करता है बच्चे के साथ। आप अगर ये बोलें, देखिए आपका वाकई ताल्लुक बच्चे से है, इसकी अलामत ये है, अब बोले तेरे को खाना दूंगा, तो जो मांगेगा दूंगा, लेकिन तेरे से बात नहीं करूंगा, तो बच्चा वो नहीं चाहिए, आप बात करो, तो आपने अपने बच्चे के साथ सही रिलेशन बनाया है। वरना अगर बच्चे को आप बोलते हैं खाने दूंगा, ये दूंगा, ये दूंगा, सब दूंगा, लेकिन बात नहीं करूंगा, बोले चलेगा कोई मसला नहीं, खाने को तो देंगे ना, हाँ बस फिर क्या मसला है, ऐसा नहीं होना चाहिए। तो आप उसको बताएं ये अपने घर में नहीं चलता, मैं नहीं देता, तू भी नहीं देगा, आज के बाद देगा नहीं, कोशिश करेगा कंट्रोल करने की गुस्से को, हाँ। तो इस तरह से गाली से बच्चों को बचाना, बच्चों की ज़ुबान सही होना चाहिए।
ये नहीं हो फिर कि आपने तो नहीं समझाया, छोटा बच्चा है अभी, क्या इतना ज़्यादा उसको ज़्यादा सख्ती नहीं करना, एक ही बार तो बोला। कल को स्कूल वाले आपको बुलाएंगे, क्या बच्चा आपका ये, फूल झड़ते इसके मुंह से, बोले घर में तो नहीं देता, वो घर में नहीं देता होगा, यहाँ बात बात पे गाली देता दूसरों को, संभालो इसको ज़रा। अभी घर में आके आप धुलाई कर रहे हैं कि मेरी पूरी इज्जत ख़राब कर दिया स्कूल में, आप उसकी ज़िंदगी ख़राब की और आपको अपनी इज्जत की ख़राब होने का डर है, आप उसको ख़राब किए ना, उसका नतीजा होगा कि आपकी इज्जत ख़राब होगी, क्योंकि वो आप ही के पेड़ का फल है वो। तो आप उसको बचाइए, गाली नहीं देना चाहिए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, सिबाबुल मुस्लिमी फसूक, सिबाबुल मुस्लिमी फसूक, मुसलमान को गाली देना गुनाह है, मुसलमान को गाली देना गुनाह है, चाहे उसकी गलती हो तभी भी गाली देना क्या है, गुनाह है। ये नहीं बोल सकते गलती किया ना करके तो गाली दिया मैं, नहीं, बल्कि आप किसी भी हाल में गाली नहीं दे सकते। इमाम बुखारी ने किताबुल ईमान में हदीस नंबर 48 और सही मुस्लिम किताबुल ईमान हदीस नंबर 64 और अब्दुल्लाह इब्न मसूद रदी अल्लाह तआला से हदीस मरवी है। नंबर 6, बड़ों से बदतमीज़ी, बड़ों से बदतमीज़ी कि छोटे बच्चे बाज़ औक़ात कभी मेहमान आपके घर में आ गए या घर के बड़े जमा हैं और बच्चा बदतमीज़ी कर रहा है उनके साथ में, आया मुंह पे तमाचा लगा दिया मेहमान के, हाँ, और छोटा बच्चा नहीं है, बड़ा है, बड़ा का मतलब ठीक है बड़ा चलता फिरता है, और आप खामोश हैं या उनकी दाढ़ी पकड़ के खींच रहा लटक रहा उसको, हाँ, अगर ऐसा कर रहा है या बदतमीज़ी कर रहा है, कोई बुला रहा है उसको प्यार से, बेटा इधर आओ, जाओ बाहर जाओ, और आप बैठे देख रहे हैं, आप हंस रहे हैं, बच्चा है इंशाल्लाह आज नहीं तो कल सीखेगा, गलत बात है। आप पिटाई मत करो लेकिन आप उसको समझाओ, बेटा इधर आओ, नहीं बड़ों से बदतमीज़ी नहीं करते, आप पोस्टपोन मत करो, शाम को मिलना मैं बताता हूँ, आपको भी याद नहीं रहेगा, आपको कुछ काम आ गया, आप बाहर बैठ के ईरान के बारे में अमेरिका के बारे में बैठे रहे, आपको देर से आया वो सो गया, ख़त्म गया टाइम, उधर ही ताखीर नहीं। अगर आपके सामने बच्चा एक गलत काम कर रहा है और आपको देख रहा है कि कुछ नहीं होता, तो वो उसके जहन में बात बैठेगी कि चलता, इनको चलता, नहीं चलता, इधर आओ, ये नहीं होगा। माफ़ी मांगो, बड़ों से बुज़ुर्गों से ऐसी बात करते हो, उनको घर के बाहर जाओ बोलते हो, मेहमान है ना हो, नहीं बोलते ऐसा, बोलो माफ़ी मांगो उनसे, खाली इंग्लिश में नहीं बोलेंगे सॉरी, एक वर्ड में नहीं चलेगा, बोला माफ़ करना मुझसे गलती हुई, ऐसा बोलने लगा ना उसको, सॉरी, सॉरी बोलने में ऐसा कुछ लगता भी नहीं आजकल, सॉरी आदमी बोल देता है, कुछ लगता नहीं, उर्दू में बोलो मुझसे गलती हुई, मैं बदतमीज़ी से बात नहीं करूँगा, ऐसा बोलो उसको, हाँ, या कुछ और, घर की माँ से बदतमीज़ी किया, माँ को लात मार दिया, हाँ, माँ खिला रही है तो माँ को क्या गुस्से में मुँह पर लात मार दी उसको, और देख रहा बाप भी देख रहा उसको, बाप को तो अक्सर ऐसा नहीं करता है, माँ के साथ अक्सर ऐसा होता है, और बाप देख रहा है और माँ गुस्सा हुई तो, अरे बच्चा है मत गुस्सा करो उसको, इतना छोटा नहीं कि नहीं समझता, समझता है वो, आप उसको बताएं ये नहीं चलेगा, माँ है ना, माफ़ी मांगो। माफ़ी मांगने का मिजाज बदतमीज़ी पर होना चाहिए घर के अंदर, बहुत ज़्यादा डराना धमकाना नहीं, लेकिन उसको ये ट्रेनिंग हो कि गलती होती है लेकिन गलती की भरपाई माफ़ी मांगने से होना चाहिए, माफ़ी मांगने का मिजाज होना चाहिए, तो ये घर का माहौल होना चाहिए। और ये कि बड़ों में भी मिजाज होना चाहिए कि अगर मान लीजिए बाप से कुछ गलती हो गई या माँ से कुछ गलती हो एक दूसरे के बारे में, और बच्चे हैं, ज़ुबान से इसके कुछ गलत बात निकल गई, माँ को डांट दिया गलत बात पे, बाद में मालूम पड़ा उसकी कोई गलती नहीं थी बेचारी की, कोई चीज़ उसका जो है चाय का कप रखा हुआ था कहीं पे, गिर गया उसके किसी कागज़ के ऊपर, फाइल के ऊपर, और डांट दिया बीवी को, यहाँ रखने की अकल है तुमको, बेवकूफ़ कहेंगी, बोल दिया, बीवी ने कहा कि मैं नहीं, आप ही तो रखे थे ना वहाँ पे, आपने ही चाय पी और आपने ही रखा, मैं तो नहीं रखी वहाँ पे आपका चाय का कप, बची हुई चाय आपकी है वो, भूल गए आप शायद, अब याद है उसको, हाँ ठीक है चलो, हाँ ऐसा नहीं चलेगा, आपको बोलना पड़ेगा कि हाँ माफ़ करना मुझसे गलती हुई, सॉरी, या उर्दू में या इंग्लिश में जो भी आपको चलता, आप बच्चों के सामने बीवी से माफ़ी मांगना, बच्चे देखेंगे कि अब्बू भी
गलती हुई तो अम्मा से, अम्मी छोटी अब्बू से, लेकिन अब्बा क्या है, गलती हुई तो माफ़ी मांगते। फिर आप उसको बोलोगे माफ़ी मांगो कभी तो मांगेगा, क्यों, उसको मालूम है घर का सिस्टम ऐसा है। घर का सिस्टम बहुत मैटर करता है, बेउसूल लोगों को बाउसूल नहीं बना सकता है। हम खुद बेउसूल हों और चाहें कि हमारा घर बिल्कुल जो है बाउसूल बन जाए, ऐसा नहीं हो सकता है। आपको भी बाउसूल बनना पड़ेगा बच्चों को उसूल वाला बनाने के लिए। तो बड़ों से बदतमीज़ी ये हमारा तरीक़ा नहीं है। हम बड़ों का इकराम करने वाले लोग हैं, मुसलमान अपने से बड़ों का इकराम करता है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, लैस मिन्ना मन लम यरहम सगीरना वयुक्किर कबीरना, वो हम में से नहीं जो हमारे छोटों पर रहम न करे और हमारे बड़ों की तौकीर न करे, हमारे बड़ों का इकराम न करे, उनका एहतराम न करे, वो हम में से नहीं है। तो कोई मामूली चीज़ नहीं है, ये बड़ी चीज़ है। कहा जा रहा हमसे नहीं, उसका कोई ताल्लुक नहीं हमसे, बरात का इजहार है इसमें। तो वो हम में से नहीं जो हमारे छोटों पर रहम न करे और हमारे बड़ों का इकराम न करे, उनका इजलाल, उनकी तज़ीम, उनका एहतराम न करे। तो ये बहुत ज़रूरी चीज़ है। इमाम तिरमिज़ी ने इसको रिवायत किया है, सैल जाम सग़ीर हदीस नंबर 5445, हदीस सही है। इसी तरह से बच्चों में, छोटे बड़े और ख़ुसूसन छोटे बच्चों में एक और बुराई नंबर 7 जो आती है वो है दूसरी कौमों की मुशाबहत। स्कूल जाते हैं, पड़ोस में जाते हैं, दोस्तों से मिलते जुलते हैं और उनकी ज़िंदगी में जो चीज़ होती है वो चाहते कि हमारे यहाँ भी ये हो, कि त्यौहार आया, वो फुलझड़ियाँ, हाँ, पटाखे वगैरह ये कर रहे हैं, जला रहे हैं, तो ये भी चाहता है कि हम भी करें। स्कूल में चुन्नू मुन्नू गुड्डू, उनके भी बर्थडेज हो रहे हैं, ये भी चाहता है कि मेरा भी धूमधाम से बर्थडे हो और हार उसको पहनाया जाए और बड़ा केक लाया जाए, काटा जाए, फ़ोटो निकाला जाए, फेसबुक पर डाला जाए और इन्विटेशन कार्ड छपे, क्योंकि हमारे क्लास में फुलाएँ उसका भी ऐसा होता है और सबका होता, मेरा नहीं होता। वो पहले तो आप डालें क्यों ऐसी स्कूल में उसको, जिससे उसका दिमाग ख़राब हो। दूसरा ये कि अगर डाले भी मजबूरी से, कोई दूसरी स्कूल नहीं थी, तो आप अब उसका दिल रखने के लिए वो काम ना करें जो शरीयत के ख़िलाफ़ है। बच्चों के तमीज़ नहीं होती उनको कि क्या सही क्या गलत है, वो दूसरी कौमों के तौर तरीक़े सीखते हैं। तो आपका काम ये है कि उसको सिखाएं, नहीं, हम लोग ऐसा नहीं करते हैं। हम किसके तरीके पे चलते हैं, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के। तो हम ये नहीं कर सकते, इस्लामी चीज़ नहीं है। वो पूछेगा, उसको जवाब दीजिए, उसको समझाइए क्यों नहीं, ये ना कि बदतमीज़ी करता है, इतना बोला उतना सुननी नहीं आता, ऐसा नहीं कहना, उसको समझाइए आप। देखो हम इस्लाम पे चलते ना, तो मुसलमान है कौन है, मैं मुस्लिम, मैं तो मुस्लिम हूँ, तू कौन है, और मैं भी मुस्लिम हूँ। मुसलमान किसके दीन पे चलते हैं, अल्लाह के भेजे हुए दीन पे चलते ना, हाँ। अल्लाह का दीन अच्छा है कि बुरा है, अच्छा है। उसमें हम, हमारी कामयाबी है, भलाई है कि नुकसान है, भलाई है। अब ये जो चीज़ है ये हमारे नबी नहीं करते थे, वो दूसरे लोग करते हैं, वो शिर्क वाली तालीम है, वो शिर्क वाली ईद है, हम लोग नहीं मनाते, ये हमारा तरीक़ा नहीं है। हम नबी के तरीक़े पर चलते, हम अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम केक काटे कभी नहीं, बच्चों के बच्चे थे ना हसन हुसैन, उनका केक काटे नहीं, हम लोग भी नहीं काटते। दूसरी चीज़ चाहिए तो मैं ला के दूँगा, ये चीज़ हम नहीं करेंगे। तो ये अगर हमारे घरों में इस तरह की चीज़ें होती हैं, अगर हमारे घर में मैरिज का जो है, हाँ, 10 साल हो गए मना रहे हम लोग, शादी की सेरेमनी मना रहे हैं, 10 साल हो गए शादी को और बीवी को भी केक ला के दे रहे, हाँ, और उसको अंगूठी पहना रहा है, वो उसको गिफ्ट दे रही, और बच्चे का बर्थडे नहीं मना रहे अगर हम लोग, तो नहीं चलेगा। अगर एक चीज़ आप कर रहे हैं और बच्चों को रोक रहे हैं तो नहीं रुकेंगे। आपको अपने घर से वो सारी रसूमात निकालनी पड़ेंगी जो दूसरी कौमों की रसूमात हैं, शादी ब्याह हो या जनाजे हों या इसी तरह से पैदाइश के दिन हों या शादियों के मामलात हों, उसकी हर साल आने वाला दिन, तो इस तरह की जितनी भी रसूमात हैं हमारे घर में वो नहीं आनी चाहिए। बच्चे का दिल रखने के लिए करें तो क्या होता, एक ने तो ये फतवा दिया है, उलमा का इख्तलाफ है ना, तो करे तो क्या होता, उलमा का इख्तलाफ बहुत सारी चीज़ों में, आप क्या करेंगे, सारे मिठाई वाले फतवे लेंगे, क़यामत के दिन अल्लाह को क्या जवाब देंगे। जो चीज़ हमारे नज़दीक सही है, चाहे दिल चाहे न चाहे, हमको करना पड़ेगा।
जब आप मानते हैं कि ये चीज़ सही नहीं है तो आपको नहीं करना है। ये नहीं कि अभी सब तो करते हैं हमारे ख़ानदान में, अभी मैं नहीं करूँगा तो लोग थोड़ा बुरा मानेंगे, तो नहीं। आपके घर का माहौल आप बनाइए, गैर इस्लामी रसूमात आपके घर में नहीं आनी चाहिए। तो बच्चे तकाजा करते हैं, बाहर दूसरों को देखते हैं, दोस्तों को देखते हैं, स्कूल में देखते हैं, पास पड़ोस में लोगों के साथ वो चीज़ें सीखते हैं। आप उनको बचाएं उनसे, आप अपने बच्चों को बचाएं। बल्कि बाज़ औक़ात माँ बाप की लापरवाही का नतीजा ये होता है कि बच्चे जो है बहुत सारे इन्हें बुतों को रखा जाता है 10 दिनों के लिए, हमारे बच्चे पास पड़ोस के बच्चों के साथ में जाके घूम के सारे बुतों की ज़ियारत करके आते हैं, समझ रहे हैं? और इतना तो नहीं, इससे ज़्यादा ये कि उनकी पूजा में भी शरीक हो जाते हैं। क्यों? क्योंकि इंसानियत सबसे बड़ा धर्म है। जिनके साथ वो रहते हैं उनसे यही सीख लेते हैं, तो पूजा में भी शरीक हो जाते हैं दबाव की वजह से। कभी मालूम नहीं, सिखाया नहीं आपने उसको कि ये नहीं चलता अपने को। तो बाज़ औक़ात न सिर्फ दूसरों की रसूमात बल्कि उनके दीन, बल्कि शिर्क को भी सीख के आ जाते हैं, और बाप को मालूम तक नहीं होता, माँ बाप को भी मालूम नहीं होता हमारा बच्चा क्या कर रहा। कोई तो फुलाने चाचा उसको मिलते, उसको देखते क्या कर रहा है यहाँ पे, चल भाग घर को, उसको भगा देते वहाँ से। और बाद में मस्जिद में मिलते, मियाँ अपने बेटे को संभालो। फिर क्यों? बोले फलां जगह जो है पूजा में शरीक था वो। नहीं नहीं नहीं, उसको झुटला था, नहीं नहीं कोई दूसरे का बच्चा होगा, लेकिन आप ही का बच्चा था वो। शर्मिंदगी तब होती जब वो फोटो नहीं, मुझको मालूम था आप नहीं मानोगे, करेंगे मैं फ़ोटो निकाला उसका, ये देखो फोटो, हाँ ऐसा है कि जरा देखता उसको जाके घर पर। तो आपको अपने बच्चों को खुद तरबियत देना चाहिए, क्या चीज़ हमारी है क्या चीज़ नहीं है, तरबियत देना चाहिए बच्चों को। बच्चे छोटे हैं छोटे हैं छोटे हैं, नहीं, जैसे उनको समझ आने लगे, बातचीत आने लगे, आप उनको कुछ चीज़ें सिखाना शुरू कर दें। तो आपने फरमाया, लई समन्ना मन तशब्बह बिगैरिना ला तशब्बहु बिल यहूदी वला बिन नसारा, वो हमें से नहीं जो हमारी बजाय दूसरों की मुशाबहत इख्तियार करे, दूसरों के तौर तरीक़े, उनकी सिमिलारिटी, उनकी रिजम्बलेंस इख्तियार करें। लई समन्ना मन तशब्बह बिगैरिना ला तशब्बहु बिल यहूदी वला बिन नसारा, तुम यहूद की मुशाबत इख्तियार मत करो, नसारा की मुशाबत इख्तियार मत करो, यहूद व नसारा के तरीके पे मत चलो, उनकी जैसे मत बनो। दूसरों को देखकर उनके तौर तरीके बच्चे सीखते हैं, बाल भी काट के आते दोस्तों को देखते हैं, हाँ मुर्गी की तरह यहाँ से काटेगा पूरा, इतना सा रखेगा ऐसा कि कोई देख के बोले टोपी पहने हैं कि क्या, बगैर टोपी का ये ऐसे बाल काटेगा, बाप देखेगा कुछ नहीं बोलेगा। इस तरह से बाल काटना सही नहीं कि कुछ हिस्सा पूरा मुंड दिया जाए और कुछ हिस्सा बाकी रखा जाए, ये क्या है? कुछ बच्चे बिल्कुल इस तरह से मुर्गी की जो पीछे की जो दुम होती है इस तरह का आ रहा है सामने, अब बार बार यूँ कर रहा है, जब भी बात करता है उस स्टाइल है उसका। बच्चों का सीख क्या है, देगा दूसरों को, इसने भी बनाया ऐसा। कुछ जो है यहाँ से इस तरह से बाल आ रहे बाकी पूरे गायब, अब दूसरों के तौर तरीके सीखेगा, कभी फिल्में देखेगा, कभी यूट्यूब पे देगा, कभी दोस्तों को देखेगा, कभी बाहर देखेगा, फुलाना फुटबॉल प्लेयर ऐसा किया, वैसे तौर तरीके उसमें आते हैं, चाहता कि मुझको भी वैसे किया जाए, उसको सिखाया जाए। हम लोग ऐसा नहीं करते, या तो पूरा मोड़ दो या तो पूरा छोड़ दो। तो तुमको क्या चाहिए, पूरा मुंड दो? नहीं, फिर छोड़ दो। तो आधा मुंड के आधा छोड़ा जाए, ऐसा नहीं होता है। तो बच्चों को ऐसी चीज़ों से बचाया जाए। बल्कि बाज़ औक़ात तो बाप ले जाता, हाँ जहाँ नाई के पास, ऐसा करो बताता हो, देखो वो उसको पसंद है बहुत, बल्कि वो डाउनलोड करके देता बच्चा उसको। बाप से ज़्यादा तो आपके बच्चे को मालूम है स्मार्टफोन कैसा इस्तेमाल करना, वो बराबर बताते थे, रोज़र मैं बताता तुमको, नहीं मिल रहा मैं निकालता, गूगल करेगा पूरा निकाल के बताएगा, ये कट चाहिए मुझको, मैंगो कट है क्या बोलेंगे इसको, जो भी कट है बाप को दिखाता ऐसे हेयर स्टाइल चाहिए, बाप भी बोलता ठीक है चलो, बच्चे का दिल नहीं तोड़ना, अल्लाह का हुक्म टूटा तो चलता है ना, अल्लाह माफ़ कर देता, बच्चे माफ़ नहीं करते। तो बाज़ औक़ात माँ बाप हर ख्वाहिश पूरी करते बच्चों की और उनको मुसलमान कम और दूसरे ज़्यादा बना देते हैं। तो ये भी चीज़ है। नंबर 8, कभी मुशाबहत दूसरी कौमों की होती है और कभी लड़के लड़कियों की मुशाबहत आपस में होती है। लड़का है, उसके कान में बाली पहना देना, बाज़ औक़ात ये मन्नत की वजह से होती है,
बाज़ औक़ात किसी और वजह से होती है, बेटी नहीं हुई हमको, पाँच के पाँच बेटे ही, तो ये बेटी की ख्वाहिशात पूरी उस पूरी करते हैं। हाँ, उसको भी कभी फ़्रॉक पहना देते प्यार से, तो कितना अच्छा दिख रहा ना, बेटी होता तो बिल्कुल कितना खूबसूरत लगता, उसको बेटी बना देते फिर। ऐसा जायज़ नहीं है, बच्चों को बच्चियाँ बना देना, उनके साथ वैसा मामला करना नहीं। इसी तरह से लड़कियाँ होती बाज़ औक़ात उनको लड़कों के जैसा बना देते हैं, लड़कों के कपड़े पहनाना उनको, ये ठीक नहीं है। बच्चियों को बच्चियों के लिबास पहनाया जाए, बच्चों के नहीं है। एकदम टी शर्ट एकदम, हाँ इस तरह से जीन्स पैंट बिना के एकदम उसको टॉम बॉय बना दिए, नहीं करना है ऐसा बच्चियों को। बच्चियों में निस्वानियत बाकी रहे, वो लड़के ना बन जाए, तो लड़कियों के अंदर लड़कीपन आए, वही उनके लिए जीनत, वही उनके लिए खूबसूरती, वही उनके लिए नज़ाकत और वही उनके लिए भलाई है। ये नहीं कि आप लड़कियों को लड़का बना दें। तो ये दोनों चीज़ें जो हैं इनकी रियायत करना चाहिए। ये कितना संगीन है। इब्ने अबी मुलाइका कहते हैं, क़ील अली आयशा इन्ना मरातन तलबसुन नाल, आयशा से कहा गया कि फ़लानी औरत है जो मर्दों की तरह जूतियाँ पहनती है, नाल पहनती है, जो मर्दों के लिए होते हैं। तो फ़कालत लअना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अर्रजुलतु अर्रजुलता मिनन निसा, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस औरत पर लानत की है जो मर्दों की तरह बनने की कोशिश करे, उस औरत पर लानत की है जो मर्दों की तरह बनने की कोशिश करे। इस हदीस को इमाम अबू दाऊद ने रिवायत किया है और सुनन अबी दाऊद हदीस नंबर 4099 हदीस सही है। तो बच्चियों को बच्चियाँ ही बनाएँ, उनको बच्चे ना बनाएं, उनको लड़के ना बनाएं। ख़ास करके लिबास के मामलात में दोनों में तफरीक होनी चाहिए, लड़कों वाला लिबास लड़कियों को ना पहनाया जाए। और एक बुराई नंबर 9 जो बच्चों में पैदा होती है, ख़ास करके छोटे तो छोटे, बड़ों में भी आती है लेकिन छोटों में आती है, वो है नाचना गाना, ख़ास करके नाचना। बल्कि बाज़ औक़ात बच्चा अगर यहाँ वहाँ देख के नाचना शुरू करे तो माँ बाप भी देख के खुश होते हैं, उसको देखो कैसा नाच रहा है, इतना छोटा है, पड़ोस में म्यूज़िक लगी है और ये म्यूज़िक पे नाच रहा है, तो घर के सारे लोगों को बुला के देख उसको दिखाते, देखो कैसा नाच रहा है, इतना छोटा सा बच्चा है, और सब खुश होते हंसते और कोई वीडियो भी निकालता उसका, और फिर मेहमान आए तो उसके सामने भी दिखाते, देखो इतना छोटा रह के कैसा नाचता है बड़ों के जैसा। नाचना इस्लाम में नहीं है, नाचना इस्लाम में नहीं है, इस्लाम में नहीं है। और गाना ठीक है, शेर पढ़ना तो जायज़ है, लेकिन फिल्म के गाने, फिल्म के गाने प्यार मोहब्बत बाज़ औक़ात बच्चा सुनता, अबू लगा के बैठते ना मोबाइल के अंदर, वो बच्चा पूरे गाने हिफ्ज़ कर लेता, और कभी खेलते खेलते गाना शुरू करता हो, कुछ खेल रहा है अकेले में और वो गाना गाना शुरू करता, दादी सुनती क्या कर रहा है, क्या बोल रहे हैं ये, गा रहा कौन सा गाना, गा रहा तेरी जुल्फें मेरी जुल्फें, इस तरह के गाने गाना शुरू करता हो। ऐसे गाने जो बड़ों के गाने रहते हैं जिसमें बेहयाई की भी बातें होती हैं, जो बाप के लिए ठीक नहीं था तो बेटे के लिए कहाँ से ठीक होगा भाई। लेकिन बच्चे चूँकि उनको तमीज़ नहीं होती है, और बाज़ औक़ात शर्मिंदगी कब होती है, जब मेहमान के सामने गाते हैं। हाँ, मेहमान आया घर के अंदर और उसके सामने बच्चा गाता भी और नाचता भी, तो ये जो चीज़ है बच्चों को इससे बचाना चाहिए। वक्त हो गया, हाँ, तो बच्चों को इस चीज़ से बचाना ज़रूरी है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, सौतानि मलऊनानि फिद दुनिया वल आखिरा मिज़मारुन इंद निअमतिन वरन्नतुन इंद मुसीबा, के दो आवाज़ें हैं जिन पर दुनिया और आखरत में अल्लाह की तरफ से लानत है। दो आवाज़ें ऐसी हैं जिन पर अल्लाह की तरफ से दुनिया आखरत में लानत है। कौन सी आवाज़ें? मिज़मारुन इंद निअमतिन, नेमत के पाकर, नेमत को पाकर खुशी के औकात में म्यूज़िक, मिज़मार खुशी के औकात में म्यूज़िक बजाना, और वरन्नतुन इंद मुसीबतिन और मुसीबत के वक्त में वावेला करना, रोना धोना और जो है मातम करना। तो मातम और म्यूज़िक ये दोनों चीज़ें ऐसी हैं जिन पर अल्लाह ताला की तरफ से लानत है। इमाम अल-बज़्ज़ार ने इसको रिवायत किया है सैल जामे सग़ीर हदीस नंबर 3801। आखिरी बात करके मैं इस मजलिस को ख़त्म करूँगा। आखिरी जो चीज़ है नंबर 10 जो बुराई बच्चों में पैदा होती है, वो
बल्कि बाज़ औक़ात ये बुराई बहुत सारी पिछली बुराइयों को जन्म देती है। नाच गाने से लेकर वो सारी चीज़ें जो हैं खुराफात बच्चों में आती हैं तो इस चीज़ की वजह से आती हैं, टेलीविज़न और मोबाइल फ़ोन। मैं समझता वक्त हो गया, हम लोग रुक जाएँ तो ज़्यादा मुनासिब होगा, या है वक्त गुंजाइश है ख़त्म कर दें? हाँ, इसीलिए इसको इंशाल्लाह हम अगली मजलिस में जारी करेंगे इंशाल्लाह, क्योंकि उसमें बात ज़्यादा तफसील से भी आएगी और ज़्यादा उसमें बातचीत है इंशाल्लाह। अल्लाह ताला हम सबको सबको समझ अता फ़रमाएँ और अपने बच्चों को बुराई से बचाने की तौफीक अता फ़रमाएँ, इसका आज़म करने की और इसका अहतमाम करने की तौफीक अता फ़रमाएँ। और बहुत सारी चीज़ें आगे आएँगी इंशाल्लाह, एक एक करके उसको हम देखेंगे। अक़ूलु हाज़ा वस्तग़फ़िरु लि वलकुम।